الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا، صدق الله مولانا العظيم. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے محترم دوستو اور بزرگو، علماء کرام، اساتین علم و فضل، سب سے پہلے ہم بہت مبارک مہینے میں جمع ہیں. یہ ذوالحجہ مہینہ، قربانی کا مہینہ، حج کا مہینہ، ماشاءاللہ ہمارے بہت سے بھائیوں نے، بہنوں نے، بیٹیوں نے حج کیا. آمین کہو. اللہ سب کو حج مبرور عطا فرمائے، اللہ سب کے حج کو قبول فرمائے، سعی مشکور عطا فرمائے، ذنب مغفور عطا فرمائے. اور الحمدللہ تقریباً ہمارے سبھی مسلمانوں نے قربانی کی ہے، اللہ تعالیٰ اس قربانی کو بھی قبول فرمائے. مجھے اس وقت آپ کے سامنے ایک دو باتیں عرض کرنا ہے، اور بہت سمجھنا ہے، بہت سمجھنا. اللہ میرے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے پیارو، پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو قربانی ہم نے کی، ارے بولو نا، کی نا، ارے بولو نا، قربانی کی، الحمدللہ، بولو الحمدللہ، اللہ ہر سال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ قربانی کی، اس کا بیک گراؤنڈ تو سب کو معلوم ہے، وہ الگ بات ہے کہ ہم نے تو کاپی کی ایک نقل اتاری ہے، ورنہ اصل آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے گئے تھے. بولو نا ساتھ میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے، کیا نام؟ حضرت اسماعیل. 7 سال کی عمر تھی، اپنے بیٹے کو مینا کے میدان میں لے گئے تھے، اور نہلایا دھلایا، اچھے کپڑے پہنائے اور لے گئے، اور وہ گلے پہ چھری رکھ دی. رکھ کیا دی؟ بلکہ چلانے کا مکمل ارادہ. بولو، چھری چلانے کا مکمل ارادہ. او الگ بات ہے، اللہ نے جنت سے جانور بھیجا، اللہ نے جنت سے دمبا بھیجا، حضرت اسماعیل کو ہٹا دیا، اور حضرت ابراہیم نے جب چھری چلائی تو وہ جانور پر چھری چلی، بیٹے پر چھری نہ چلی. ورنہ ابا حضرت ابراہیم نے پورا ارادہ کیا تھا کہ اپنے بیٹے کو اللہ کے راستے میں قربان کر دے وے. اور اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی، اس لیے کہ چھوٹا ایگزام نہیں تھا، بہت بڑا ایگزام تھا بھائی، بہت بڑا امتحان تھا، اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری چلانا. اور وہ بھی بیٹا کتنے سال کا؟ 7 سال کا. کیا گناہ تھا بیٹے کا بھائی؟ بیٹا کیا گناہ کر رہا تھا؟ کون سا ماں باپ کو دکھ دے رہا تھا؟ کون سی تکلیف دے رہا تھا؟ اور بیٹا بہت چہیتا تھا، لیکن حضرت ابراہیم نے اللہ کی محبت کو آگے کیا، بیٹے کی محبت کو پیچھے کیا، اور چھری چلانے کے واسطے تیار ہو گئے. اور اللہ نے کیا تعریف کی، اللہ نے کہا میرے نبی ابراہیم تم اپنے امتحان میں کامیاب ہو گئے، تم ایگزام میں کامیاب ہو گئے. اللہ نے یہاں تک کہا، اے ابراہیم، آج تک لوگ تم کو سلام کرتے تھے، آج پیدا کرنے والا اللہ خود تمہیں سلام کرتا ہے. یہ قربانی ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ بولو بولو، جلدی بولو نا، یہ قربانی ہوئی نا؟ جو میں کہہ رہا ہوں صحیح ہے نا؟ یہ قرآن کریم میں لکھا، پارہ نمبر 23. بولو پارہ نمبر، میرے ساتھ میں پڑھو نا. اللہ نے کتنے پیار سے فرمایا، ان ھذا لہو البلاء المبین وفدیناہ بذبح عظیم وترکنا علیہ فی الآخرین سلام علی ابراہیم. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا، میرا بندہ، میرا نبی ابراہیم بہت بڑے امتحان میں کامیاب ہو گیا، تو نے اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلا دی اور میرے حکم کو آگے بڑھا دیا. اللہ فرماتا، لوگ سلام کرے نہ کرے، پیدا کرنے والا پروردگار تمہیں سلام کرتا ہے. تو خیر، یہ حضرت ابراہیم والی قربانی، یہ کون سے مہینے میں؟ ذوالحجہ. اب کون سا مہینہ آئے گا؟ ارے بولو نا بھائی،
हाँ, मैं वहाँ स्टेशन वाली मस्जिद में भी कारी अनीस साहब यही बोल रहा था। मैं निकाह थोड़ी कबूल करवाता, एक सीधा साधा सवाल पूछा, ये भाई आप कौन सा महीना आएगा? मुहर्रम, उसमें भी कुर्बानी, उसमें भी दसवीं मुहर्रम आशूरे का दिन, बहुत बड़ी कुर्बानी। और कुर्बानी देने वाले कौन? हमारे नबी के नवासे। बोलो, हमारे नबी के नवासे और हजरत अली के बेटे और फातिमा खातून जन्नत के लगते जिगर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दसवीं मुहर्रम आशूरे का दिन, वो जुमा का दिन और मैदान करबला में अल्लाहु अकबर बहुत बड़ी कुर्बानी पेश की। बोलो, बहुत बड़ी कुर्बानी पेश की कि नहीं की? इसलिए कि आप अकेले थे। अरे बोलो ना, आप जब मैदान में उतरे आप अकेले थे और सामने 40,000, बोलो सामने 40,000, उस तरफ 40,000, उस तरफ 40,000, मतलब 1,20,000 का मजमा, और हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अनु मैदान करबला में अकेले और अपना कदम बढ़ाते गए, मुकाबला करते गए। अरे सर से लेकर यहाँ सीने तक 73 तलवार के जख्म लगे, 72 तीर के जख्म लगे, आपके होठों को जख्मी किया गया। लेकिन असर का वक्त आया, आपने सबको कह दिया मेरे को असर की नमाज पढ़ना है, मेरी नमाज कभी कजा नहीं हुई है। आपने असर की नमाज शुरू की, असर की नमाज का पहली रकात का पहला सजदा आपके आपके सीने पर लोहे से हमला किया गया, आपके दोनों हाथ मुबारक को काट दिया गया, आपकी गर्दन मुबारक को अलग किया गया, आपके सीने में लोहे की सलाखें उतारी गई। मेरे दोस्तों, इतनी बड़ी कुर्बानी कि हमारे नबी ने बहुत पहले कह दिया था कि जन्नत में सारे जवान जाएंगे, लेकिन अल्लाह जवानों का सरदार बनाएगा तो मेरे नवासे हजरत हुसैन को बनाएगा। बोलो, अल्लाह ने कहा, अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि नहीं? आज जुमा का खुतबा आप सुनते हो? अरे सुनते हो ना, वो अरबी जबान में हमको समझ में नहीं आता, लेकिन हर खुतबे में, दूसरे खुतबे में आवाज आती है, सैयदा शबाब अहलिल जन्ना अल हसन वल हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा। हमारे आका सल्लल्लाहु भाई, एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ ले। अल्लाहुम्म सल्ली अला सैयदिना मौलाना मोहम्मद व अला आलि सैयदिना व मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लम। तो मैं हदीस पाक बता रहा था, अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदा शबाब अहलिल जन्ना अल हसन वल हुसैन। हमारे नबी ने फरमाया, जब जन्नत में सारे जवान जन्नत में जाएंगे, अल्लाह सरदार बनाएगा, मेरे नवासे हजरत हसन को बनाएगा, मेरे नवासे हजरत हुसैन को बनाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये महीना भी कुर्बानी, आने वाला महीना भी। अब तो बोलो ना भाई, इतना तो बोल दिया। जुलहिज्जे में हजरत इब्राहिम वाली कुर्बानी और मुहर्रम में नबी के नवासे हजरत हुसैन वाली कुर्बानी। अरे वलसाड वालों, खुले शब्दों में बोलो, उधर देखो तो भी कुर्बानी नजर आए, इधर देखो तो भी कुर्बानी नजर आए। दो कुर्बानियों के बीच में अल्लाह ने अभी हमको रखा है, उधर भी कुर्बानी आने वाली है, बोलो इंशाल्लाह मुहर्रम में, और यहाँ तो कुर्बानी हो गई, बोलो अल्हम्दुलिल्लाह, दो कुर्बानी के बीच में है। अच्छा, मेरे को एक सवाल बताना, देखो जरा भी हिचकिचाना नहीं है, शर्माने का जरा भी नहीं, मैं भी खुल के बोलूंगा, आप भी खुल के बोलो। हजरत इब्राहिम ने जो कुर्बानी पेश की, अगर वही कुर्बानी आज होती कि अपने बेटे के गले पे छुरी चलाओ, तो हम लोग ये कुर्बानी करते? मैं तो नहीं करता, आप लोग? देखो कैसा धीरे धीरे बोलते, जैसे नहीं करने वाले थे। नहीं भाई, हिम्मत ही नहीं है। अरे बोलो, हिम्मत ही। तो बहुत मुख्तसर में मैं आपसे ये पूछ रहा था कि दो कुर्बानी, एक जुलहिज्जा में, साथ में बोलो हजरत इब्राहिम वाली कुर्बानी, मुहर्रम में हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की कुर्बानी। तो मैंने एक सवाल आपसे पूछा था कि वो कुर्बानी अगर असल हालत में होती कि अपने बेटे के गले पे छुरी चलाओ, तो मेरे वलसाड़ वालों, हम लोग ये छुरी चलाने वाला काम नहीं करते। अच्छा, मुहर्रम वाली जो कुर्बानी है, हजरत हुसैन वाली कुर्बानी, वो भी हमारे लिए बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल। भाई मेरे को या आपको कोई बोले कि आप लोग 72 आदमी हैं, भाई हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अनु के साथ जो जमात थी वो 72 आदमी थे या ज्यादा से ज्यादा 80 आदमी थे, और सामने 1,20,000 का लश्कर था। कोई भी हमको बोले कि भाई तुमको अकेले जाना है और सामने 40,000 80,000 1,20,000 का मुकाबला करना, सच बताओ मैं और आप जाएंगे? मैंने बोलो ना, मैं और आप जाएंगे? नहीं जाएंगे। तो ना ये कुर्बानी हम कर सकते हजरत इब्राहिम वाली, ना हजरत हुसैन वाली, साथ में बोलो ना, दोनों कुर्बानी हम नहीं कर सकते, ना हजरत इब्राहिम वाली और ना हजरत हुसैन वाली। लेकिन हाँ, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमारे ऊपर कितना बड़ा एहसान है,
کتنا بڑا احسان ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الگ الگ حدیثوں کو جمع کر کے تین کام کر لو. پورا مجمع بولو کتنے کام کر لو. آواز ابھی بھی نہیں آ رہی. بولو نا کتنے کام کر لو. تین کام کر لو. اللہ کی قسم ہم یہاں ہال میں جمع ہیں, اللہ کی قسم بہت مبارک مہینہ, یہ تین کام میں اگر میں اور آپ پکے اتر گئے جس جنت میں حضرت ابراہیم جائیں گے اللہ وہ جنت میں ہم کو بھی لے کر جائے گا, جس جنت میں حضرت اسماعیل جائیں گے وہ جنت میں ہم بھی جائیں گے, بولو انشاءاللہ. جس جنت میں حضرت علی جائیں گے وہ جنت میں ہم بھی جائیں گے, بولو انشاءاللہ. جس جنت میں حضرت حسن اور حضرت حسین نبی کے دونوں نواسے جائیں گے وہ جنت میں ہم بھی جائیں گے, بولو انشاءاللہ. بلکہ ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان, یہ تین کام کر لے میں تیرا ہاتھ نہیں چھوڑوں گا جب تک میں تجھے جنت تک نہ پہنچا دوں گا. تو میرے دوستو تین کام کر لو نا. دیکھو اتنا بڑا کام تو ہم نہیں کر سکتے, وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام والی قربانی بولو نہیں, ساتھ میں بولو نا, وہ قربانی نہیں کر سکتے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی قربانی نہیں کر سکتے. ہم نبیوں کی جو بڑی بڑی قربانی ہے وہ ہم بولو وہ ہم نہیں کر سکتے. اتنا ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ایمان کا شعبہ ہے, یہ کام کر لے, یہ کام کر لے, یہ کام کر لے. میرے دوستوں میں صرف تین کام آپ کو بتاتا ہوں اور بڑے یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ جو ثواب اللہ نبیوں کو عطا کرے گا, جو جنت اللہ نبیوں کو عطا کرے گا, انشاءاللہ آج ہم بیٹھنے والوں کو بھی اللہ وہ جنت عطا کرے گا. بولو انشاءاللہ, بولو انشاءاللہ. بلکہ صرف بیٹھنے والے نہیں, یہ تین باتوں پہ عمل کرے. کون کون تیار ہے ذرا ہاتھ اوپر کرے. بھائی جلدی جلدی بات کو ختم کرنا, کریں گے انشاءاللہ. کتنی باتوں پہ عمل کرنا؟ تین بات. پہلی بات پہ آ جاؤ, سب لوگ آ جاؤ, سب لوگ, سب لوگ پورے یقین کے ساتھ آ جاؤ. کرنے دھرنے والی ذات, آواز نہیں آ رہی آپ کی, بولو نا, کرنے دھرنے والی ذات. اور اللہ نے بڑی عجیب قدرت بتائی, بڑی عجیب قدرت بتائی. میں ایک واقعہ آپ کو ابھی بتاؤں گا جس میں اللہ نے یہ ثابت کر دیا, اللہ نے گویا یہ سب کو سب کے دلوں میں ثبت کر دیا کہ میں جس کو چاہتا ہوں زندہ کرتا ہوں, جس کو چاہتا ہوں موت دے دیتا ہوں, پھر جس کو چاہتا ہوں دنیا ہی میں واپس زندہ کر دیتا ہوں. اور پھر اللہ کہتا ہوں یہ سن لو میرے بندو, جس کو چاہتا ہوں میں بگاڑ دیتا ہوں اور جس کو چاہتا ہوں تو میں سوار دیتا ہوں. بولو نا سب کرنے والا کون. میں جو واقعہ آپ کو سناؤں گا, بھلے واقعے کے بعد لائٹ جاوے تو کوئی ٹینشن نہیں ہے, لیکن یہ واقعے میں ہم کو سب مل جائے گا کہ کرنے دھرنے والا کون. بولو اللہ. ساتھ ساتھ میں بولو نا, زندگی کس نے دی ہم کو؟ اللہ نے. اور موت کون دیتا؟ موت کون؟ باقی مرنا تو ہم کو ہے نہیں, مرنا ہے نہیں, اپنے جی سے مرنا ہے. وہ تو اوپر والے کا حکم آئے گا تو سب کی وکٹ گرنے والی بھائی, ایسا تو سبھی کو مرنا ہے. لیکن یہ موت دینے والا کون؟ اللہ ہے. زندگی دینے والا کون؟ اللہ نے فرمایا, پڑھو نا میرے ساتھ میں جن کو یاد ہو, اللہ نے فرمایا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وهو العزیز الغفور. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا, سارے ول ساڈ والے ہال میں بیٹھنے والے ایک آواز میں بولے, اللہ فرماتا موت کا پیدا کرنے والا کون؟ بولو اللہ ہی. زندگی کا پیدا کرنے والا کون؟ اللہ ہی. ایک جگہ اللہ نے فرمایا 11ویں پارے میں, ان اللہ لہ ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا میرا بندہ کہہ دے ساتوں آسمانوں کا پیدا کرنے والا کون؟ بولو اللہ ہی. ساتوں زمینوں کا پیدا کرنے والا کون؟ اللہ ہی. زندگی دینے والا کون؟ اللہ ہی. موت کے گھاٹ اتارنے والا کون؟ اللہ ہی. مدد کرنے والا کون ہے؟ چلو میں واقعے پر آ جاؤں, یہ واقعہ اتنا پیارا. تین کام کرنا ہے, اس سے پہلے اپنے کو جانے کا نہیں. آج سے کتنے کام کریں گے؟ آواز بہت دھیرے دھیرے. ایم اے اسٹیشن والی مسجد میں بہت خوش تھا قاری انیس صاحب, اللہ کی قسم بہت خوش تھا. میرے کو پہلا مجمع ایسا ملا تھا جو میرے بولنے سے پہلے بولتا تھا. باقی ولساڈ میں جب بھی آیا ہوں نا, او ہو کیا ٹھنڈے لوگ ماشاء اللہ.
जवाब दोगे नहीं इंशाल्लाह। कितने काम करना है भाई, बोलो कितने काम करना। अरे मेरे प्यारो, अल्लाह की कसम, अल्लाह के तीन काम करो, वो जन्नत में जाएंगे जिसमें अल्लाह के नबी जाएंगे। बोलो इंशाल्लाह। बड़े बड़े नबियों के जाने वाली जन्नत में, बोलो इंशाल्लाह हम जाएंगे। बड़े बड़े वलियों की जाने वाली जन्नत में हम जाएंगे, बस शर्त कंडीशन। कितने काम करना? तीन। पहला यकीन बना लो, करने धरने वाला कौन? आपको एक नबी की बात सुनाओ, आपको बहुत प्यारे नबी, आपने नाम तो सुना ही होगा, हजरत उजैर। सुना है भाई ऐसे नाम के नबी का नाम सुना है? हजरत उजैर, उजैर अलैहि सलातु वस्सलाम। वो एक मर्तबा क्या हुआ मालूम? हजरत उजैर अलैहि सलातु वस्सलाम, वो शाम का वक्त था, कोई शहर में जाना, बोलो उनको कहाँ जाना है? शहर में, और साथ में सवारी भी है। उस जमाने में सवारी गधे की होती थी, बोलो उस जमाने में सवारी ऊंचे ऊंचे गधे होते थे। तो हजरत उजैर अलैहि सलातु वस्सलाम अल्लाह के नबी है, वो गधे पर बैठे हैं, और साथ में खाना पीना। उस जमाने में टिफिन जो होते थे ना, वो बड़े बड़े चमड़े के बर्तन होते थे, तो उसमें खाना भी है और पीना भी है। और हजरत उजैर अकेले सफर में जा रहे हैं, बोलो अकेले सफर में जा रहे हैं, साथ में सवारी, सवारी क्या है? गधा है, और साथ में खाने पीने का सामान। और आपको कोई बड़े शहर में जाना, हजरत उजैर को बहुत बड़े शहर में जाना है, लेकिन जाते जाते रास्ते में गाँव आया। बोलो शाम का वक्त है, रास्ते में क्या आया? गाँव। तो हजरत उजैर ने गांव को देखा, तो पता चला यहाँ कोई इंसान ही नहीं है, ना कोई मर्द, ना कोई औरत, ना कोई बच्चा। फिर देखा तो नहर में पानी भी नहीं है, अरे बोलो नहर में पानी भी नहीं, तालाब में पानी भी नहीं है। फिर खेतों में देखा तो कुछ अनाज वनाज भी नहीं है, और बागों में देखा तो फल फूल कुछ नहीं, मतलब गाँव मरा हुआ है। बोलो गाँव कैसा है? मरा। तो हजरत उजैर सोचने लगे, अल्लाह ये गाँव तो मर गया, ये गांव में पहले होंगे इंसान होंगे, मर्द भी होंगे, औरतें भी होंगी, बच्चे भी होंगे, अरे तालाब में पानी भी होगा, खेत में अनाज भी होगा, बाग में फल फूल होंगे, लेकिन अल्लाह अभी कुछ भी नहीं है। हजरत उजैर ने उसी वक्त हाथ उठाकर कहा, अल्लाह ये तो पूरी बस्ती मर गई, वीरान हो गई, बंजर हो गई, खत्म हो गई। अल्लाह ये वापस कभी जिंदा होए ऐसा तो लगता नहीं कि यहाँ वापस इंसान भी आ जावे और जानवर भी आ जावे, चरिंदे भी आ जावे, दरिंदे भी आ जावे, और खेत में अनाज भी आ जावे। अल्लाह ऐसा तो बहुत मुश्किल है। किसने सोचा ये? हजरत अल्लाह ने क्या कहा मालूम? उतरो, सवारी पर बैठे थे ना, गधा सवारी थी, उतरो। हजरत उजैर को अल्लाह का हुक्म मिला, उतर गए, कहा सो जा, सो जा, चलो बिस्तर बिछाओ और सो जा। हजरत उजैर बोलो सो गए, सो गए। अल्लाह ने मौत दे दी। बोलो अल्लाह ने, बताने के लिए कि मारने वाला कौन, मौत दे दी अल्लाह ने। हाँ सोए, अल्लाह ने कहा सो जाओ, सो जाओ। और जो हजरत उजैर तो ऐसा सोए, उस जमाने में जैसा भी बिस्तर होगा लेकिन सोए। अल्लाह ने मौत दे दी, और 100 साल के बाद अल्लाह ने उनको फिर जिंदा किया। कितने साल के बाद जिंदा किया? यानी पूरी सेंचुरी हो गई। 100 साल तक सोए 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 सोए, भाई अल्लाह ने मौत ही दे दी, मौत वाला तो उठने वाला नहीं। 100 साल के बाद अल्लाह ने जिंदा किया, और जिंदा करके अल्लाह ने पूछा उजैर काओ। अब हजरत उजैर अपनी आंखों को मलते, भाई जो भी उठेगा तो आंखों को मलते, और देखते अल्लाह मैं कहाँ हूँ अल्लाह। इसलिए कि आपको भी मालूम है, हम लोग भी गहरी नींद सो जाते ना, तो कभी कभी उठते तो आंख मल के बोलते मैं कहाँ हूँ। कभी कभी बीवी को पूछता तू कौन, तो कैसी हालत खराब होती है। ऐसा होता है, आदमी लंबी नींद सो जाता है ना, तो उसके बाद उसको समझ में नहीं आता कि मैं कहाँ हूँ। अब हजरत उजैर कितना सोए? 100 साल। मौत ही दे दी अल्लाह ने, अरे 100 साल के बाद जिंदा किया। तो हजरत उजैर अपनी आंखों को मलने लगे, और आंखों को मलने के बाद अल्लाह ने पूछा उजैर कहाँ हो। हजरत उजैर ने कहा अल्लाह नहीं मालूम कहाँ हो। तो अल्लाह ने कहा कितना सोए, कितना सोए। तो हजरत उजैर ने कहा अल्लाह बहुत सोया, ऐसा लगता 12 घंटे के 24 घंटे सोया। अल्लाह 12 घंटे के? अल्लाह ने कहा 12 घंटे 24 घंटे की मेरे प्यारे नबी बात मत करो, 100 साल के बाद उठे हो, पूरी हुकूमत बदल गई, करेंसी भी बदल गई, हुकूमत बदल गई, जरा उठो देखो। तो हजरत उजैर ने देखा सही में पूरा शहर आबाद है, अरे शहर आबाद है, नहर में पानी है, तालाब में पानी है, खेत में अनाज है, करेंसी बदल गई, पैसे बदल गए, सिक्के बदल गए, लोग बदल गए। तो हजरत उजैर ने कहा अल्लाह मेरे को समझ में आ गया, अल्लाह मैं बहुत साल 100 साल के बाद अल्लाह तूने मुझे जिंदा किया। तो हजरत उजैर ने कहा अल्लाह भूख बहुत लगी, अल्लाह भूख बहुत लगी, और यहाँ तो कोई जानता पहचानता भी नहीं है। तो अल्लाह ने कहा वो तुम्हारा खाना रखा है ना? तो कहा अल्लाह 100 साल में कैसा खाना रखा है,
खाना तो है लेकिन भाई हमारा वो कूल स्टोरेज भी जवाब दे देवे भाई, फ्रिज में भी नहीं देवे, यहाँ तो कोई फ्रिज भी नहीं है, कोई कूल स्टोरेज भी नहीं है, कहा खाना रखा ना तो कहा अल्लाह वो खाना तो बिगड़ गया होगा अल्लाह। अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने फरमाया जो खुदा ने तुम्हें सलामत रखा उस खुदा ने तुम्हारे खाने पीने को भी सलामत रखा। खोलो तो सही तुम्हारा टिफिन खोलो, वो आदत उसे ने अपने चमड़े का बर्तन खोला वही गरम गरम रोटी, वही पानी ठंडा ठंडा पानी, अल्लाह ये तो बिल्कुल ऐसा लगता फ्रेश है अभी बनाया है। अल्लाह ने कहा तू भी तो फ्रेश ही नजर आता है, जो खुदा तेरे को फ्रेश रखे वो तेरे खाने पीने। तो हजरत उज़ैर ने खाया पिया, 100 साल हो गए थे, कहा अल्लाह ओ मेरी सवारी मेरा गधा कहाँ है। अल्लाह ने कहा वहां देखो, वहां गए तो जोर से चीखे इसलिए कि गधे का चमड़ा पड़ा हुआ है, हड्डी उधर पड़ी है, खाल उधर पड़ी है, अरे गोश उधर पड़ा है, पूरा पूरा गधा फट गया भाई। कोई भी जानवर सड़ गया, मर गया, फट गया, फूल गया, पूरी बदबू आ रही, बदबू, मक्खियां बैठी है, बदबू आ रही है, पूरा जानवर, अरे गधे का पांव एक इधर है, दूसरा पांव उधर है, तीसरा पांव, खाल उधर है, चमड़ा उधर है, गोश उधर है, अरे ओझड़ी उधर है, सब बिल्कुल इतनी बदबू आती है। हजरत उज़ैर ने कहा अल्लाह मेरा घोड़ा मेरा गधा ये तो मर गया फट गया। अल्लाह ने कहा हाँ, जिस खुदा ने चाहा तुझे जिंदा कर दिया, जिस खुदा ने चाहा तेरे खाने पीने को सलामत रखा, और जब अल्लाह ने चाहा कि किसी को खत्म करना तो तेरी सवारी को बर्बाद कर दिया। लेकिन मेरा उज़ैर फिक्र मत कर, आज अल्लाह हुक्म देता है, अल्लाह ने हुक्म दिया, वो सारा चमड़ा पांव हड्डी गोश सब जमा हुए और गधा पहले जितना मजबूत था उससे ज्यादा मजबूत गधा बन के खड़ा हो गया। तो मेरे प्यारों ये वाक्य में कितने वो ट्विस्ट आ गए, एक तो हजरत उज़ैर, एक तो बस्ती जो बंजर हो गई थी, बोलो वो बस्ती वापस, अरे जो गांव था और बिल्कुल बंजर गांव था अल्लाह ने उसको आबाद कर दिया। हजरत उज़ैर को 100 साल तक अल्लाह ने मौत दी फिर जिंदा कर दिया। खाना पीना जो खत्म हो जाता खराब हो जाता अल्लाह ने उसको बराबर रखा, खाना गरम का गरम, पानी ठंडा का ठंडा, गरम करने वाला भी अल्लाह, ठंडा लाने वाला भी अल्लाह, और वो गधा जो अल्लाह ने उसको खत्म कर दिया, बर्बाद कर दिया, हड्डी कर दिया, बोसीदा कर दिया, अल्लाह ने फिर उसको जिंदा कर दिया। जब इतनी ज्यादा कहानियां हो गई तो अल्लाह ने पूछा उज़ैर अब क्या बोलते हो, अब क्या बोलते हो। मेरे प्यारों जो उज़ैर बोले हम भी बोलेंगे, बोलेंगे इंशाल्लाह। जब सारी चीज़ें ऐसी खुल के सामने आ गई, हजरत उज़ैर बहुत रोए और रोते रोते कहा अल्लाह मैं समझ गया हमसे बड़ा कमज़ोर कोई नहीं और तेरे से बड़ा ताकत वाला कोई नहीं। बोल दो हम लोग भी बोलो ना भाई, हमसे बड़ा कमज़ोर कोई नहीं और अल्लाह तेरे से बढ़कर ताकत वाला। अच्छा ये वाक्य मैंने आपको बताया, अच्छा लगा आपको वाक्य, अच्छा लगा नहीं बोलो ना, अच्छा लगा ना, लाइट गई थी वसूल हो गई ना, अच्छा लगा ना वाकया, ये पहले सुना था आप लोगों ने, बोलो ना भाई, कारी साहब को नहीं पूछ रहा, हमारे बुजुर्ग आदमी है, आप लोगों ने सुना था कुरान में, ये कुरान में वाकया है, पूरा वाकया कुरान में है, वो भी सूरह बकरा में 3rd पारे में, अपने को मालूम है ये वाकया नहीं मालूम है, और हम लोग बात करेंगे तो इतनी लंबी लंबी छोड़ता। अभी वो तलाक का मसला उठा था ना सुप्रीम कोर्ट वाला, तो इसको देखने का, हाँ ये 3 तलाक मेरे को भी समझ में नहीं आता, तेरे को तो हजरत उज़ैर का वाक्या नहीं मालूम, तेरे को 3 तलाक के बारे में क्या मालूम, आज हमको शरीयत के बारे में कुछ मालूम है। मैं कसम खाकर कहूँ तो गलत नहीं होगा, ये इतना बड़ा मजमा बैठा है, पूछो ना पानी पीने की सुन्नतें कितनी है, कितने बच्चे पैदा हो गए शादी के बाद, बताओ ना गुसल करने की सुन्नतें कितनी है, नमाज में सज्दा सहव कब वाजिब होता है, मेरे दोस्तों मस्जिद में आने और जाने का तरीका क्या होता है, अरे जब हमने खाना खा लिया खाने से पहले की दुआ मालूम है, खाने के बाद की दुआ मालूम है, लेकिन कसम खाकर कहूंगा 50% मजमे को नहीं मालूम होगा कि दस्तरखान उठावे तो कौन सी दुआ पढ़ने का। हमको जब कुरान की बड़ी बड़ी बातें नहीं मालूम है, और ये आराम से बैठा बैठा ओटे पर बैठा बैठा, हाँ ये 3 तलाक का मेरे को भी समझ में नहीं आता, अरे मेरे प्यारों आपको मालूम है जो आदमी ये जुमला बोल देता है डर लगता है कि कहीं उसका ईमान खत्म तो नहीं हो गया, इसलिए कि 3 तलाक का जिक्र तो कुरान में, अरे बोलो ना 3 तलाक का जिक्र तो पूरा, और ये आराम से बैठे बैठे बोलता, अरे भाई तू सीधा सीधा ये बोल दे ना कि भाई जो भी मामला चलता मेरे को नहीं मालूम है उलमा को मालूम है, इतना बोलने में अपनी नाक कट जाएगी,
अरे भाई अपनी नाक कट जाएगी, अपने को हजरत उजैर का वाक्या नहीं मालूम, हमको हजरत आदम का वाक्या नहीं मालूम, हमको हजरत इब्राहिम का वाक्या नहीं मालूम, अरे हमको हजरत हुसैन मैदान कर, अभी पूछो ना ये जवानों को पूछो कि मैदान करबला का वाक्या सुना दे, शुरू से लेके आखिर तक सुना दे कि ये मुहर्रम महीना आ रहा है ना, मैं कसम खाकर कहता हूं मेरे प्यारों, ये मुहर्रम महीने में सिर्फ हजरत हुसैन का वाक्या नहीं है, आप उंगली पर गिनते जाओगे मेरे जैसा जाहिल आराम से 24-25 वाक्य मुहर्रम के आ जाते हैं सामने, 24-25 वाक्य मुहर्रम में आए, मालूम हमको मालूम है वाक्य, हमको तो ये पूछो मोबाइल, हाँ मोबाइल, आज हम लोगों को ना कारी अशरफ और क्या नाम कारी साहब, कारी अनवर साहब, ये मामला हो गया, ये जितना हमारा जवान बैठा है ना, इनको कुछ मालूम नहीं कि शरीयत क्या है, इनको सिर्फ ये मालूम है कि मेरा मोबाइल, हाँ उसमें माँ का हक भी गया, बाप का हक भी गया, हाँ मेरे दोस्तों पड़ोसी का हक भी गया, ना जाने कितनों के हक चले गए, ना जाने मोबाइल पे कितने गुनाह हो गए, भाई सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ, और आज तो मेरा दिमाग बहुत चकराया हुआ भाई, लेकिन खैर हम आते वो बात पे आते, आप नाराज तो नहीं ना, पहले मैं आपको वाक्या तो सुनाऊँ ना, कौन सा वाक्या मैंने आपको बताया हजरत, हाँ बस्ती जो मर गई थी अल्लाह ने उसको शहर बना दिया, हजरत उजैर को कितने साल के लिए, फिर अल्लाह ने जिंदा कर दिया, और वो खाना पीना अल्लाह ने उसको खराब नहीं किया, जानवर मर गया सड़ गया हड्डी हो गया बदबू वाला हो गया, अल्लाह ने वो गधे को फिर जिंदा कर दिया, ये पूरा कुरान करीम में मैं पढ़ूंगा, अब तो तर्जुमा आप करोगे, आपको तर्जुमा तो मालूम हो गया ना, अब करोगे, अल्लाह ने फरमाया सूरह बकरा में औ कल्लजी मरअला करिया वहिया खावियतुन अला उरूशिहा, जिनको याद हो मेरे साथ में पढ़ो ना, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया हजरत उजैर बस्ती से गुजरे, वो बस्ती मर गई थी, बोलो वो बस्ती मर गई थी, वहां कुछ भी था नहीं, तालाब में पानी नहीं था, वहां के खेत में अनाज नहीं था, वहां के बागात में फल और फूल नहीं थे, लेकिन अल्लाह ने हजरत उजैर ने कहा अल्लाह इसको कैसे जिंदा करेगा, قال ان يحيي هذه الله بعد موتها, हजरत उजैर ने दोनों हाथ उठाए अल्लाह ये जमीन बंजर हो गई इसको तू कैसे जिंदा करेगा, अल्लाह ने कहा सवारी से उतरो, कौन सी सवारी, और क्या करो, सो जाओ, सो गए, अल्लाह ने क्या कर दिया, मौत दे दी, فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَ, अल्लाह ने 100 साल के लिए मौत दे दी और 100 साल के बाद अल्लाह ने उठाया, उठाने के बाद अल्लाह ने पूछा قَالَ كَمْ لَبِثْتَ, ये उजैर कितना सोए, अरे बोलो ना उजैर कितना सोए, क्या फरमाया, قَالَ لَبِثْتُ يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ, हजरत उजैर आंखों को मलते मलते कहते अल्लाह 12 घंटे सो गया, अल्लाह 24 घंटे सो गया, अल्लाह ने फरमाया 12 घंटे 24 घंटे की बात मत करो, قَالَ بَلْ لَبِثْتَ مِئَةَ عَامٍ, पूरा मजमा बोले अल्लाह ने फरमाया 12 घंटे 24 घंटे नहीं, बताओ कितने साल सोकर उठे हो, तो हजरत उजैर ने कहा अल्लाह 100 साल तो हो गए भूख बहुत लगी है, अल्लाह ने कहा खा लो, फनजुर इला तामिका व शराबिका लम यतसन्ना, खाना भी खा लो पानी भी पी लो, इसलिए कि रोटी को गर्म रखने वाला कौन अल्लाह, पानी को ठंडा करने वाला कौन, बोलो ना पानी को ठंडा करने वाला कौन, कहा अल्लाह मेरी सवारी, तो सवारी तो पूरी खत्म हो गई, अरे बोलो सवारी, लेकिन अल्लाह ने उसको जिंदा कर दिया, वनजुर इला इमारिक ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشذها ثم نكسوها لحما, اللہ نے وہ گدھے کو پھر سے زندہ کر دیا, فلما تبین لہ, جب ساری باتیں کھل کر سامنے آ گئی, بولو ساری باتیں کھل کر, تو حضرت اللہ نے خود پوچھا عزیر بتاؤ اب میرے بارے میں کیا بولتے ہو, میں ہی وہ اللہ ہوں جس نے یہ سب کیا, बताओ मेरे बारे में क्या बोलते हो, हजरत उजैर ने वही जवाब दिया जो हम भी दे रहे हैं, अल्लाह मेरे से बड़ा कोई कमजोर नहीं, तेरे से बड़ा कोई ताकत वाला, क्या फरमाया, सब पूरा मजमा साथ में बोले ना, قال اعلم, बोलो اعلم ان الله على
كل شيء قدير. حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام نے گھٹنے ٹیک دیے اور کہہ دیا اللہ میں سمجھ گیا ہم انسانوں سے بڑا کمزور کوئی نہیں ہوگا اور اللہ تیرے سے بڑا قدرت اور طاقت والا. تو میرے پیارو آج یہ یقین بنا لو اپنے دل میں کہ سب سے بڑی قدرت والا کون ہے, لیکن ہم کو اس سے مانگنا ہی نہیں آیا, وہ اللہ ہم کو سمجھ میں ہی نہیں آئے. آج کچھ بھی ہوتا ہے ہمارا, ہماری انگلی اس نے کیا اس نے کیا, ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا. ارے میرے دوستو جو اللہ یہ کر سکتا کیا وہ اللہ ہماری مدد نہیں کر سکتا؟ یہ جتنے میں نے آپ کو واقعے بتائے نا حضرت عزیر والے, سب ناممکن تھے, اللہ نے ممکن بنا دیا. بھائی بستی بنجر تھی اس کو آباد کر دیا, ناممکن کو ممکن بنا دیا. حضرت عزیر کو سلا دیا, موت دے دی, 100 سال کے بعد زندہ کر دیا, اللہ نے ناممکن کو ممکن کر دیا. ارے میرے دوستو کھانا پینا 100 سال تک بگڑا نہیں, اللہ نے ناممکن کو ممکن کر دیا. ارے وہ گدا جو مر گیا سڑ گیا پھل گیا پھول گیا, اللہ نے اس کو زندہ کیا, ناممکن کو ممکن کر دیا. ارے میرے دوست تو جو خدا جو اللہ کسی اور نبی کے واسطے ناممکن کو ممکن بنا سکتا, وہ اللہ آخری نبی کے امتی کے واسطے ممکن کو ممکن کیوں نہیں بنا سکتا؟ وہ اللہ ہماری دعا کیوں قبول نہیں کرتا؟ کیا بات ہے کہ ہمارا قرضہ ادا نہیں ہوتا؟ کیا بات ہے ہمارے گھر سے ٹینشن دور نہیں ہوتا؟ کیا بات ہے ہمارے ساس بہو کا جھگڑا ختم نہیں ہوتا؟ کیا بات ہے ہمارے میاں بیوی کی نہیں بنتی ہے؟ کیا بات ہے ہماری ماں اور ہمارے ابا کے ساتھ ہماری نہیں بنتی ہے؟ کیا بات ہے ہماری دکان نہیں چلتی, صبح سے جاتا رات تک بیٹھتا یہ دکان کیوں نہیں چلتی, یہ برکت کیوں نہیں ہوتی؟ میں قسم کھا کر کہتا میرے پیاروں کچھ بھی نہیں ہے, ہمارے گناہوں کی نحوست ہے جس کی وجہ سے اللہ ہم سے ناراض ہو گیا ہے. سیدھی بات ہے کہ نہیں؟ ارے بولو نا, سیدھی بات ہے نا. اور گناہ تو ہم کرتے ہیں, بولو نا, گناہ تو ہم ایک گناہ تو اتنا خراب کرتے ہیں وہ تو دکھتا نہیں ہے. یہ جو ہمارا دل ہے نا دکھتا ہے, ارے بولو نا دکھتا ہے, اور اللہ نے اس کو چھپا دیا ہے, ورنہ صحیح میں اگر کبھی اس کو کاٹے نا اور نکالے نا اتنا کالا ہے ہمارا دل, اتنا کالا ہے. سچ بتاؤ میرے دوستو آج ہمارا حال اتنا خراب ہے کہ ہمارے دل میں جیلسی جلن, بولو ہے کہ نہیں؟ ارے بولو نا, ہے کہ نہیں ہے؟ کسی کا اچھا ہم نہیں دیکھ سکتے, ہم نہیں دیکھ سکتے. اور میں کسی کا نہیں بولتا, سگا بھائی سگے بھائی کا اچھا نہیں دیکھ سکتا. سگا بھائی بلڈ ریلیشن خون کا رشتہ ہے, لیکن بڑا بھائی کے پاس زیادہ آ گیا چھوٹے بھائی کے پاس کم آ گیا, بڑے بھائی کے پاس کم آ گیا چھوٹے بھائی کے پاس زیادہ آ گیا. او ہو ہو میرے دوستوں وہ بھائی کو دیکھنا پورے ولسان میں جا کے اپنے سگے بھائی کی برائی کرے گا, ایسا ہے ویسا ہے ایسا ہے ویسا ہے, اور ہم لوگوں کو بڑا تماشا ملے گا کہ وہ دو بھائی کی نہیں بنتی. ارے دو بھائی کی نہیں بنتی, اللہ کی قسم ان کی بنے نہ بنے. ہم کیوں جہنم بناتے ہیں؟ ہم غیبت کر کے غیبت سن کے جہنم کیوں بناتے ہیں؟ اور میں ایک بات آپ کو بتاؤں, برا نہیں ماننا, جب سگا بھائی سگے بھائی کا نہیں ہوا, بولو بولو, جب سگا بھائی, بلکہ آپ کو تعجب ہوگا باپ کو بیٹے سے جلن ہوتی ہے, باپ کو باپ کو, حالانکہ عمر دیکھو اس کی 60 70 80, صحیح بول رہا ہوں کاری صاحب؟ برا نہیں ماننا, 70 سال کا بڈھا ہو گیا اور اپنے بیٹے کو اپنی بہو کے ساتھ, بھائی بیٹا ہے اپنا, اپنی بیوی کے ساتھ گھومنے جاتا ہے, تو یہ بڈھا بڈھی کا چہرہ اتر جائے گا. سچ بول رہا ہوں غلط بول رہا ہوں؟ اور آپس میں کیا بولیں گے معلوم؟ اب اپنا بچہ اپنا نہیں رہا. کیوں کیوں ولساڈ میں کسی اور عورت کو لے کے بھاگا وہ, کسی لڑکی کو لے کے بھاگا؟ ارے اپنی بیوی کے ساتھ گیا, اور تم نے خود شادی کرائی, ہال میں شادی کروائی تھی تم نے. ارے اگر وہ اپنی بیوی کو لے کے اگر کہیں کھانے کے لیے چلا گیا, کوئی ہوٹل پہ چلا گیا, وہ بڈھا بڈھی رات بھر منہ چڑھا کے بیٹھیں گے, دوسرے دن بھی منہ چڑھا کے بیٹھیں گے, عورت کے ناک میں دم کر دیں گے. کیوں بھائی کیوں؟ تم نے شادی کرایا, تمہارا بیٹا اپنی بیوی کو لے کے گھومنے جاتا ہے, ارے تم تو 2 رکعت نماز پڑھ کے دعا مانگتے, اللہ میرا بیٹا کتنا اچھا ہے, اپنی بیوی کا حق ادا کر لیتا, اے اللہ تو نے کتنا پیارا بیٹا دیا جو اپنی بیوی کا حق ادا کرتا. یہاں تو وہ جب ہوٹل سے کھانا کھا کے آئے نا تو ان کا بس چلے تو انگلی ڈال کے وومٹ کرا دے وے, اور ایک ہی رونا روئیں گے, بیٹا بدل گیا,
हमारी और फिर क्या बोलेंगे मालूम, हाँ नहीं नहीं हमारा बेटा तो बहुत अच्छा, ना ना तू तो फरिश्ता पैदा किया, ना हमारा बेटा बहुत अच्छा, वो जो औरत आई ना कमीनी नागन आई ना नागन, ऐसा लगता उसने जादू करके कुछ पिला दिया। अरे भाई मैं कभी कभी ये सोचता हूं कि जब भाई भाई से जलता है, सगा बाप अपने बेटे से जलता है, तो सच बताओ उस बाप से हम क्या उम्मीद करें, वो समाज के साथ क्या सेवा का काम करेगा, वो पब्लिक के साथ कौन सी सेवा का काम करेगा। जो अपने खून को बर्दाश्त न कर सका, अपने खून की खुशी ना देख सका, वो किसी और की खुशी क्या देखेगा। इसीलिए हम तो देखते हैं, मैं तो अक्सर बोलता हूं किसी के घर में कलर होता है तो पड़ोसी को रात को नींद नहीं आती है, और जब मिलेगा ना सामने, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, केम छो, तुम्हारे घर का कलर हो गया, माशाल्लाह सुना बहुत अच्छा हुआ, और जहां वो इधर गया किसी को टोपी पहनाया होगा, किसी का माल खा गया होगा। क्यों मेरे दोस्तों, ये हमारा ईमान है, ये हमारा ईमान है कि किसी के सामने अच्छे बन जाओ और जैसा वो हटे तो पीठ पीछे उसकी बुराई करो, हमारे नबी ने हमको ये सिखाया था। अरे मेरे प्यारो, मैं तो कभी कभी कहता हूं आप बुरा न माने, हमको गैरों से वो नुकसान नहीं पहुंचा है जो अपनों से नुकसान पहुंचा है। आज कोर्ट कचहरी तक कोई पहुंच गया, कोई पुलिस स्टेशन तक पहुंच गया, कोई कहां तक पहुंच गया, किसी और ने नहीं पहुंचाया, अपने वाले ने ही पहुंचा दिया है मेरे दोस्तों। इसलिए मेरे प्यारो देखो, अब एक बात याद आई, सुनाऊं मैं, सुनाऊं आपको, सुनाऊं, नहीं नहीं बोलो ना, सुनाऊं सुनाऊं। अल्लाह हमारे जवानों को समझ आता फरमाए, हमारे बड़ों को भी अल्लाह समझ आता फरमाए। मैंने जो बड़े बूढ़ों के बारे में कहा, ये मत कहना कि भाई मैं जवानों की तारीफ करता, ना जवानों को भी कहूँगा माँ बाप का हक अदा करो, करोगे नहीं इंशाअल्लाह। आज बहुत अफसोस के साथ बोलना पड़ता है, हमारा जवान सही में इतना अपने आप को स्टेटस ऊँचा कर दिया कि बाप और माँ उसको पूछ भी नहीं सकते कि बेटा तू कहाँ जाता है। बोलो हिम्मत है बाप माँ बाप को पूछने की। यूं घर में ऐसा मुंह, ऐसा घर में आता ऐसा लगता कोई खट्टी कड़ी का प्याला पी के आया है घर में। बाहर दोस्तों के साथ हाथों पे तालियां बजाता है, बाहर दोस्तों के साथ आईपीएल देखता है, बाहर दोस्तों के साथ थिएटरों में जाता है, और घर में आएगा तो माँ के ऊपर ताल करता है। इसलिए मेरे प्यारो मैं आज से एक बात की तरफ आ रहा हूं, एक अल्लाह की ताकत को मानो, मानोगे ना इंशाल्लाह। एक काम ये करो, और दूसरा काम भी मैं अभी बता देता हूँ, अपने दिल से जलन को दूर कर दो, करोगे इंशाल्लाह जलन दूर हो जाएगी ना, नींद भी आराम से आएगी, बोलो इंशाल्लाह, कोई टेंशन ही नहीं होगा, बोलो इंशाल्लाह, करेंगे इंशाल्लाह। आपको एक अजीब वाक्य सुनेंगे, वाक्य सुनेंगे आप लोग, सुनेंगे। मक्का में, बोलो कहाँ पे, एक बूढ़ी औरत है, साथ में बोलो ना, औरत कैसी है, बूढ़ी बेवा औरत, 80 साल की बूढ़ी औरत, हाथ में डंडा है, बहुत बूढ़ी औरत है, और उसका आगे पीछे कोई नहीं, बोलो उस औरत का आगे पीछे कोई नहीं, वो कोई मक्के में कोई कोने वोने में कहीं झोपड़े ओपड़े में रहती है, लेकिन 80 साल की बूढ़ी अम्मा है और ईमान कबूल नहीं किया। वो औरत उस जमाने में जो बेवा औरतें होती थी ना, वो कुछ लोग पैसा दे देते थे, तो उस जमाने की बेवा औरतें क्या करती थी, बाजार में जाती थी और 4-5 महीने का अनाज साथ में खरीद लेती थी और खरीद के घर में लाके रख देती थी। भाई बार बार बूढ़ी औरत कहाँ बाजार जाएगी और कहाँ वहां पे सामान उठाएगी। तो एक 80 साल की बूढ़ी औरत अपने घर से निकली, बोलो कहाँ पर पहुंची, और दो ठेले भर के सामान खरीदा, बोलो दो ठेले भर के। अब बेचारी बूढ़ी औरत हाथ में डंडा है, उसको संभाले कि ठेला संभाले, वो बिचारी क्या करे मालूम है, एक ठेला हाथ में रेवे, डंडा हाथ में रेवे, और धीरे धीरे चले, 10 कदम जाके ठेला रख दिया, फिर वापस वहां से आई, वहां से आई दूसरा ठेला उठाया और दूसरे ठेले को ले जाके वहां पे रखा, दोनों ठेले जमा हो गए ना। अब वो बूढ़ी अम्मा बैठ गई, थोड़ा सांस लेती है, उसके बाद में फिर धीरे से उठती है, फिर एक ठेला उठाती है, और मक्के का बाजार भरा पड़ा है, मार दौड़ से बच्चे आ रहे जा रहे सब देख रहे, लेकिन वो जाहिलियत का दौर है, देख रहे चले जा रहे। मेरे दोस्तों आपको ताज्जुब होगा, उसी वक्त वहां से हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह, बोलो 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 सल्लल्लाहो, हमारे नबी की नजर पड़ी इस औरत के ऊपर, हालांकि सबकी नजर पड़ रही, हमारे नबी की नजर पड़ी, आंखों में आंसू भराए, हमारे नबी ने जो जुमले कहे ना वो सुनना, इसलिए मैंने वाक्या शुरू किया। हमारे नबी दौड़ते दौड़ते आए और आकर क्या कहा मालूम, या उम्मा अय्यश इंतफाली, या उम्मा अय्य, हमारे नबी ने ये नहीं पूछा तुम्हारा नाम क्या है, अम्मा रहती कहाँ, अम्मा कहाँ से, अम्मा कौन से खानदान की है, ऊंचे खानदान की के छोटे खानदान की, बड़े खानदान की के निचले खानदान की। हमारे नबी का जुमला सुनना, आने के साथ कहा या उम्मा, ए मेरी माँ, ए मेरी माँ क्या कर रही हो, माँ क्या कर रही हो। तो जो बूढ़ी अम्मा ने देखा
और सच बताऊं हमारे नबी से बढ़कर चमकने वाला चेहरा कौन सा होगा। वो बूढ़ी अम्मा ने देखा तो चौंकी, कहा बेटा तू तो जवान दिखता बेटा, ये दो ठेले मेरे से उठाए नहीं जाते, अगर एक ठेला तू उठा ले एक ठेला मैं उठा लूं, मेरे घर तक पहुंचा दे, मेरे घर तक पहुंचा दे। तो हमारे नबी ने क्या फरमाया, अम्मा मैंने तुम्हें माँ कहा और तुमने मुझे बेटा कहा, और कोई बेटा अपनी माँ को बोलेगा कि एक ठेला तुम उठाओ एक ठेला मैं उठाओ? अरे हमारे नबी ने दोनों ठेले ले लिए, एक अपने इस कंधे मुबारक पर रखा, एक इस कंधे मुबारक पर रखा और लेकर चलना शुरू हो गए। बोलो सुभान अल्लाह। अब सुनना, अब वो तो बूढ़ी औरत थी। अरे बोलो, औरत कैसी थी? बूढ़ी थी। और बूढ़े लोग दुआ देते, वो बूढ़ी औरत पीछे से बहुत दुआ देवे बहुत दुआ देवे, लेकिन दुआ देते देते वो बूढ़ी अम्मा क्या बोली मालूम है, ए बेटा थक गया होगा, ए बेटा बहुत दूर से चल रहा है, गर्मी भी बहुत है, थक गया होगा, थोड़ी देर आराम कर लेते। हमारे नबी यूं पीछे मुड़े और कहा, अम्मा ये तुम्हारा बेटा थका नहीं है, अगर आप थकी हो ना आ जाओ, आपको भी अपने कंधे पर बिठा दो, आ जाओ मेरी अम्मा आपको भी अपने कंधे पर बिठा दो। अरे वो अम्मा इतनी खुश हो गई, बेटा तू थका नहीं तो चलता जा चलता जा। ए मालूम नहीं मक्का के कोने में कहां जाके घर था, वहां जाके बूढ़ी अम्मा ने ताला खोला, दरवाजा खोला और कहा यहाँ पे सामान रख दे। अरे हमारे नबी ने बोलो दोनों ठेले, और दोनों ठेले रखने के बाद हम होते तो कितनी पंचायत करते, तमे काथी आवा, तमारो का रेवानो, तमारा हस्बैंड का छे, है ना, हमको इसके बगैर तो पेट में दुखता है, रात को नींद नहीं आवे हमको। हमारे नबी ने देखो कैसे अखलाक बताई, ठेला रखा, कहा अम्मा आइंदा कोई भी काम हो मेरा चेहरा याद है मुझे बुला लेना। बोलो मुझे बुला। तो बूढ़ी अम्मा ने वो कपड़ा जो पहनी थी ना, कहती रुक बेटा रुक, और यूं किया और पैसे निकाले, उस जमाने में दिरहम चलते थे, चांदी के सिक्के निकाले, कहा ले ये मजदूरी लेके जा। हमारे नबी रोए और रोते रोते कहा, मैं जब तुम्हें मिलने आया तो मैंने माँ कहा था, तुमने मुझे बेटा कहा था, मैंने माँ कह के पुकारा था, तुमने बेटा कह के पुकारा था, आज माँ बेटे को मजदूरी दे दी। माँ माँ हो के तुमने अगर मुझे बेटा माना और मैंने तुम्हें माँ माना तो तुम मुझे मजदूरी देती हो। तो वो कहने लगी, बेटा माफ करना मेरे को नहीं मालूम तो इतना अच्छा है। ये बोलकर हमारे नबी बोलो जान, जैसा जाने लगे तो बूढ़ी अम्मा ने कहा, ए बेटा इधर तो आ इधर तो आ। आए हमारे नबी आए, क्या क्या काम है? कहा बेटा तू पैसे तो नहीं लेता इसलिए कि तू बेटा बन गया, मैं तेरी माँ बन गई, तू पैसे तो नहीं लेता, लेकिन बूढ़ी अम्मा बहुत 80 साल का तजुर्बा, और बूढ़ी अम्मा क्या कहती है, बेटा एक नसीहत तो सुन के जा, एक नसीहत, बूढ़ी औरत हो एक नसीहत तो सुन के जा। हमारे नबी करीब आ गया, हाँ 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 अम्मा बताओ ना क्या नसीहत। हाँ बेटा मक्के में एक आदमी आया है, नाम मोहम्मद है, उससे कभी मुलाकात मत करना। मक्के में एक आदमी आया है, बोलो नाम। तो हमारे नबी की आंखों में यूं आंसू आया, कहा अम्मा क्यों नहीं करना मुलाकात? कहा बेटा तेरे को नहीं मालूम, यहाँ सब लोग जादूगर बोलते हैं, मोहम्मद को जादूगर बोलते, कितने लोग तो कहते वो नजूमी है और कितने लोग तो कहते वो मजनून है, मजनून समझ में नहीं आता उनको, मजनून है वो, कोई कहता मजनून है, कोई कहता कि वो जादूगर है, कोई कहता कि वो नजूमी है। इसे बूढ़ी अम्मा कहती, देख मैं तो 80 साल की बूढ़ी हूँ, मक्का में कभी ऐसा हुआ नहीं, लेकिन ये आदमी से बच के रहना, नाम उसका मोहम्मद है, बोलो नाम उसका। हमारे नबी के दोनों आंखों में आंसू थे। सच बताओ हम वलसाड वाले वहां होते तो वो दोनों ठेले उठा के वहां रख के आते, जा लेके आवा से, या मालूम नहीं क्या बोले होते। हमारे नबी ने क्या जवाब और कैसे जवाब दिया होगा मेरे प्यारो, इतने बड़े नबी ने ऐसा जवाब कैसा दिया होगा? कहा माँ अच्छा हुआ समझा दिया, अच्छा हुआ, वाकई मेरे को कोई समझाता ही नहीं, तुमने अम्मा हो कि कितनी बड़ी बात बता दी, मोहम्मद से नहीं मिलने का ना? नहीं मिलूंगा मैं मोहम्मद से नहीं, लोग क्या जादूगर कहते नजूमी कहते मजनून कहते, ठीक है मैं मुलाकात नहीं करूंगा, मैं मुलाकात नहीं करूंगा, लेकिन अम्मा मेरे को इजाजत दो मैं यहाँ से जाऊँ। जब वो बूढ़ी अम्मा ने कहा जाओ तो हमारे नबी की आंखों में आंसू थे। वो बूढ़ी अम्मा समझ गई, फिर से बुलाया, इधर आओ तुम्हारा नाम क्या है? तो हमारे नबी ने कितना प्यारा जवाब दिया, अम्मा मैंने तुम्हारा नाम पूछा? बताओ पूछा हमारे नबी ने? नहीं, अम्मा मैंने तुम्हें माँ कह दिया, तुमने बेटा कह दिया, इससे बड़ा कौन सा रिश्ता होगा कि तुम मेरी माँ बन गई मैं तुम्हारा बेटा बन गया, ना मैंने नाम पूछा तो मेरे नाम की क्या जरूरत है? तो अम्मा कहती ना तूने मुझे माँ बोला, बेटे का नाम तो मालूम होना चाहिए ना। बस हमारे नबी रोए, रोते रोते कहा
मोहम्मद। बोलो कैसे दर्द से कहा होगा मेरा नाम मोहम्मद, जिससे तुम मिलने मना करती हो ना वो तुम्हारे सामने खड़ा है, लेकिन माँ मेरी तरफ से तकलीफ हुई हो तो माफ कर देना। क्या जुमला होगा, माँ मुझे माफ, अगर मेरी तरफ से तकलीफ पहुंची तो माफ कर देना, लेकिन मोहम्मद मैं ही हूँ, लोग मुझे ही जादूगर कहते हैं, लोग मुझे ही नजूमी कहते हैं, लोग मुझे मजनून कहते हैं, लेकिन मैं तो एक अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ, मैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के आगे कुछ नहीं कहता, मैं किसी से कुछ नहीं मांगता, लेकिन लोग मुझे जो चाहे वो कहते हैं, लेकिन मैं मोहम्मद हूँ, मेरी तरफ से तकलीफ हो गई हो तो माफ करना। वो बूढ़ी औरत ने क्या जवाब दिया, तुम मोहम्मद हो, अगर तुम मोहम्मद हो तो ये बूढ़ी माँ कहती है अल्लाह पूरे मक्के को जादूगर बना दे। अगर यही मोहम्मद जादूगर है तो ऊपर वाला पूरे मक्के को जादूगर बना दे, पूरे मक्के को नजूमी बना दे, पूरे मक्के को मजनून बना दे। और वो अम्मा कहती है बेटा मैं समझ गई समझ गई, जो कलमे की तू दावत देता है, हाथ बढ़ा मैं वो कलमा पढ़ना चाहती हूँ। और वो हमारे नबी के हाथ पे कलमा पढ़ती है और क्या जुमला बोलती है मालूम, वो माँ बोलती है अरे हजारों माओं को देखा जो बेटे पर एहसान करती है, तू वो बेटा है जो माँ पे एहसान करके जा रहा है, अपनी माँ को तूने जहन्नम के किनारे खड़ा देखा, तूने सिर्फ मेरा ठेला नहीं उठाया, मेरा बोझ नहीं उठाया, तूने जहन्नम से हटाकर मेरे लिए जन्नत का फैसला कर दिया। मेरे दोस्तों मैं अब आपसे पूछता हूं, हमारे नबी का उस औरत के साथ क्या रिश्ता था, क्या रिश्ता था? माँ थी हकीकत में, हमारे नबी की अम्मा तो बहुत पहले इंतकाल कर गई, हमारे नबी तो यतीम पैदा हुए, 6 साल के थे तो माँ रुखसत हो गई थी, ये माँ तो नहीं थी, कोई खानदान भी नहीं था, लेकिन फिर भी हमारे नबी ने वो अखलाक दिए, वो अखलाक दिए कि एक बूढ़ी माँ ने ईमान कबूल कर लिया। और मैं सच कहता हूं मेरे प्यारों, इस्लाम धर्म बहुत अच्छा है लेकिन हमारे अखलाक को देखकर लोग ईमान कबूल नहीं करते हैं, इसलिए कि सबसे ज्यादा झूठ हम बोलते हैं, सबसे ज्यादा रियाज का कारोबार हम करते हैं, सबसे ज्यादा धोखा हम देते हैं, सबसे ज्यादा आंखों का गलत इस्तेमाल हम करते हैं, सबसे ज्यादा कानों का गलत इस्तेमाल हम करते हैं, हजारों लोगों की बुराई करते हैं, कभी ये नहीं सोचते किसी की बद्दुआ निकल जाएगी तो हमारा क्या हाल होगा। तो कौन कौन तैयार है भाई, आज दिल को साफ करेंगे इंशाल्लाह, करेंगे? कितने लोग बैठे मानो, मैं उससे बात नहीं करता, क्यों नहीं करता भाई? का नाना अपन बात नहीं करे, 2 साल हो गए, अपनी नाक तो झुके नहीं, उसको आना हो तो 10 मरतबा आके माफी मांगे, और वो बेचारा माफी मांगने आता ना, नाना मैं माफ नहीं करूंगा, अरे तेरे को कयामत में भी माफ नहीं करूंगा। तो मेरे दोस्तों ये घमंड किस बात का है? नहीं नहीं, हम लोग ही अपने आप को मैं कुछ हूं, ये कहां से आया? नहीं नहीं, मैं एक बात बताता हूं, मैं कुछ हूं या आप कुछ है, क्या है हम लोग? नहीं नहीं बताओ ना क्या है, हम पैदा किससे हुए, किससे पैदा हुए? ये हमारा बाप जो है ना, उसके मनी का जो कतरा, मनी तो समझते हो ना, मनी तो समझते हो ना, मनी का कतरा, और हमारी माँ को जब पीरियड आया ना, पीरियड में जो खून आता ना, उस खून के कतरे से और बाप के मनी के कतरे से अल्लाह ने हमको पैदा किया। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा घमंड मत करना, इसलिए कि तेरी असलियत को देख ले, माँ का नापाक खून और बाप के मनी का नापाक कतरा, उससे अल्लाह ने पैदा किया। अल्लाह कहता अलम यकुन नुतफा मिन मनी यमना थुम्मा काना अलका फखलक फसवा फजअल मिनहु ज़ौजैन अज़्ज़कर वल उन्था अलैसा ज़ालिका بقادر على ان يحيي الموتى। आज पैसे आ गए, थोड़ा घर मिल गया, अच्छी बीवी मिल गई, बच्चे मिल गए, तो मेरे दोस्तों किसी गरीब को देखने को तैयार नहीं? कुर्बानी का गोश्त भी तो जमा होएगा ना घर में। मेरे प्यारों, मैंने कुछ दिन पहले सुना, एक बिहार के मौलाना आए थे, रोते रोते कहता था मौलाना क्या ईद हमारी, कैसी ईद हमारी? कहा हमारा पूरा गांव पानी में बर्बाद हो गया, कितने बच्चे यतीम हो गए, कितनी औरतें बेवा हो गई, वो औरत क्या ईद मनाएगी जिसका 3-4 दिन पहले शोहर दुनिया से गुजर गया, वो बच्चा क्या ईद मनाएगा जो यतीम हो गया,
वो माँ क्या ईद मनाएगी जिसका जवान बेटा पानी में बह गया। ये तो अल्लाह का करम है कि हम भूखे भी न रहे, प्यासे भी न रहे, अल्लाह ने हम पर कोई इम्तिहान नहीं दिया। लेकिन हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर वाले बाबा एक जुमला कहते हैं, दुनिया के किसी भी कोने में अल्लाह का आजाब आए तू डर जा, जो अल्लाह वहां भेज सकता वो यहां भी भेज सकता है। इसलिए मेरे प्यारो हाथ जोड़ के कहता हूं, जो अपनी माँ अपने माँ बाप का ना बना वो किसी और का क्या बनेगा? करोगे माँ की खिदमत करोगे? आपसे दिल दिल साफ करो दिल, ये है ना, इससे बात नहीं करता उससे, अरे जा भाई जा, बड़े भले कोई भी होवे, उम्र में भले छोटा होवे, जा जाके बोल, सर पे हाथ रख, मेरे को माफ कर दे। वो बोले भी ना कि गलती मेरी, ना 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 ना, तेरी गलती नहीं, तेरी गलती होती तो तू आया होता, मैं आया ना तेरे पास, मेरी गलती है, मेरे को माफ कर दे। और बोलो, जाके बोलो कि मैं बहुत गुनहगार हूं, मेरे को माफ कर दे। अल्लाह की कसम तुम अल्लाह के वास्ते किसी से माफी मांगोगे? अल्लाह कहता मरने से पहले दुनिया में तेरी इज्जत का डंका बजा दूंगा। करेंगे? बोलो करेंगे। आज से ये सब मत करो। और हमारे यहाँ तो बड़ा अजब, ये ऊंचे खानदान का, ये छोटे खानदान का, ये वोरा है, ये मियां है, ये अहमदाबाद का है, ये बिहार का है, ये बंगाल का है, ये यूपी का है, हाँ तो क्या हुआ? हाँ अल्लाह कब्र में नहीं पूछेगा, ना ना ना, तू तो बिहार का, तेरे से क्या सवाल पूछूंगा, तू तो वलसार का, तेरे को क्या सवाल, ऐसा अल्लाह बोलेगा? अल्लाह ने कहा मेरे को इससे कोई मतलब नहीं कौन कहाँ का है। अल्लाह कहता मैं तो ये देखूंगा किसके दिल में मेरा डर ज्यादा होगा वही जन्नती होगा। कहा ना अल्लाह ने कहा कि नहीं? 26वां पारा, बोलो कौन सा पारा? कहा अल्लाह ने फरमाया वजअलनाकुम शुउबन वकबाइल लितआरफू इन्ना अकरमकुम अल्लाह कहता हाँ मैंने अलग अलग खानदान बनाए, अलग अलग कबीले बनाए, कोई बड़े खानदान का, कोई छोटे खानदान का, कोई अरबी खानदान का, कोई अजमी खानदान का, कोई बिहार का, कोई यूपी का, कोई बंगाल का, कोई गुजरात का, कोई महाराष्ट्र का। अल्लाह कहता मैंने अलग अलग सबको बनाया ताकि पहचान होवे। बाकी याद रखना अल्लाह के नजदीक प्यारा वो होगा जो अल्लाह से डरता होगा। इसलिए ये सब खानदान वानदान छोड़ दो मेरे दोस्तों, सब एक मिल जाओ, बनोगे इंशाल्लाह, बोलो बनोगे ना? और माँ, और मैं तो एक ही बात बोलता, जो किसी का ना बना अपनी माँ का कैसे बनेगा? माँ के बनोगे इंशाल्लाह? आपको एक हदीस से पाक मालूम है, एक साहबी आए थे और आकर क्या कहा था, अल्लाह के रसूल कौन सा काम करने का मेरे को कि अल्लाह राजी हो जाए? हमारे नबी ने कहा उठो माँ की खिदमत करो। किसकी खिदमत करो? माँ की खिदमत। वो साहबी ने कहा अल्लाह के रसूल वो तो करता हूँ, मेरी माँ को पूछो, बहुत करता माँ की खिदमत, कुछ और बताओ और। हमारे नबी ने फरमाया माँ की खिदमत करो। कहा अल्लाह के रसूल मैंने आपको कहा ना मैं माँ की खिदमत करता हूँ, मेरी माँ को पूछो, कुछ और बताओ। हमारे नबी ने फरमाया जा माँ की खिदमत करो। कितनी मर्तबा? उम्मुख उम्मुख उम्मुख, माँ की खिदमत, माँ की खिदमत, माँ की खिदमत। फिर वो साहबी ने पूछा अल्लाह के रसूल करता हूँ आगे कुछ बताओ? कहा जाओ बाप की खिदमत करो। तो माँ का दर्जा अल्लाह ने बाप से क्यों क्यों भाई? माँ है बाप है, लेकिन फर्क किया। अल्लाह ने कहा जन्नत तेरी माँ के पांव के नीचे है और बाप तेरे जन्नत का दरवाजा है। माँ का दर्जा अल्लाह ने 3 गुना बढ़ाया, इसलिए कि मेरे प्यारो अल्लाह की कसम आज मेरी माँ बहुत बीमार है, दुआ करो अल्लाह मेरी माँ को शिफा दे। माँ बहुत बीमार है मेरे दोस्तों, लेकिन माँ ने जो 3 काम किए वो हमारे अब्बा ने नहीं किए, हमने नहीं किए वो काम। पेट में किसने रखा था? बाप ने रखा। प्रेगनेंसी का मामला माँ पे आता है, बाप पे? अच्छा फिर जब जन्ने का टाइम आया, डिलीवरी का टाइम आया, किसने डिलीवरी दी? अरे बोलो डिलीवरी किसने दी? माँ ने दी, कोई बाप ने डिलीवरी नहीं दी। और उसके बाद जो 2 साल तक छाती से लगा के दूध पिलाया वो किसने पिलाया? माँ ने। अल्लाह ने 3 बातों का ख्याल रखा कि ए जवान, वो तेरी माँ है जिसने 9 महीने तक तुझे पेट में लेकर चली है। वो घर का काम भी करती थी, वो कपड़े भी धोती थी, बर्तन भी मांजती थी, घर में झाड़ू भी देती थी, घर में पोता भी देती थी और तेरा बोझ पेट में लेकर चलती थी। फिर वो वक्त आया कि उसने अपना पाँव कब्र में लटका दिया। वो डिलीवरी का टाइम में कितना दर्द हुआ उसने सारा दर्द बर्दाश्त कर दिया और पैदा होने के साथ 2 साल तक तुझे छाती से लगाया। ये 3 काम माँ ने किए, बाप ने नहीं किए। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया माँ माँ माँ
माँ को 3 गुना आगे बढ़ा दिया। लेकिन मैं तो अफसोस के साथ ये बोलता हूँ, जो माँ का ना हुआ किसी और का क्या होगा। इसलिए 2 काम मैंने आपको बता दिए, बोलो करने वाले हो तो मैं आगे बताऊं, करोगे इंशाल्लाह। एक तो अल्लाह की कुदरत के आगे कोई कुदरत नहीं, उससे डरो, बोलो अल्लाह से डरो, साथ में बोलो अल्लाह से डरो। और नंबर 2 अपने दिल को करोगे, बोलो भाई करोगे इंशाल्लाह, नबी की शरीयत पे अमल करो ना। शुरू करो, बयान शुरू करो। सोचते होंगे अभी तक क्या किया ना, असल तो अभी आ रहा हूं, इतने नाजुक मजमून पे आ रहा हूं। कितनी देर हो गई मेरे को, वो लाइट गई, उसको भी तो कवर करने का है ना अपने को। बड़ा अजीब है, एक तो इतनी गर्मी गर्मी लगे और नीचे चाय भी गरम गरम। आप लोग कितने गरम हो भाई। भाई मैंने अक्सर अभी जहां बयान में जाता हूँ ना, तो बयान के बाद ठंडा तकसीम होता। ये वलसाड पहला देखा जो नीचे चाय बन रही है, ये कभी। अरे आप पी लिए या पीने वाले हो? यानी बयान के बाद पियोगे? उल्टी गंगा बहती है भाई, बयान से पहले पिलाओ तो बयान में जागता रहे वे। ये तो बयान के बाद पिलाते, बीवी के सामने जागता रहे वे। सही में मैं नीचे आया तो इतना बड़ा पतीला देखा, तो जानबूझ के यूं करके देखा। मैं समझा मालूम नहीं क्या देखा, चाहिए मैं सोच में पड़ गया। कब से इंतजार करता हूँ कि शायद अभी आएगी, अभी आएगी, अभी आएगी। लाइट गई तभी भी मौली उस्मान को कान में बोला, चाय का है चाय? अभी पता चला बयान के बाद। तो मतलब आपको बयान में जगाने का है कि बीवी के सामने जगाने का है? ये भाई इसीलिए मैंने आपको सुनाया, थोड़ा हंसे ना आप लोग। शुरू करूँ बात, इसलिए कि अभी बहुत इंपॉर्टेंट बात पे आ रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट। पूरा मजमा मेरे को खाली इतना बोल दो, कयामत आएगी कि नहीं आएगी? नहीं नहीं ऐसा नहीं, ऐसा ठंडा जवाब देंगे नहीं, चले बोलो ना, कयामत आएगी कि नहीं आएगी? अल्लाह ने कहा ना कयामत आएगी, आएगी। अच्छा, कयामत में सबको रिजल्ट मिलेगा, मिलेगा कि नहीं मिलेगा? आपको मालूम है मैं आप सब कयामत के मैदान में होंगे ना, अपना रिपोर्ट आएगा। रिपोर्ट समझते हो ना, रिपोर्ट भाई एग्जाम देने के बाद जो रिपोर्ट आता है ना, हमारा नाम है अमल, हमने जो अमल किया होगा ना, रिपोर्ट आएगा। आपको मालूम है वो रिपोर्ट अल्लाह खुद डालेंगे, अल्लाह डालेंगे, ए ले मेरा बंदा, ओ मेरा बंदा। इससे के कितने बहुत बंदे होंगे, कितना रिपोर्ट तैयार होगा, ले अरे मेरे प्यारो, ऑटोमेटिक रिपोर्ट आएगा, किसी के सीधे हाथ में आया, ए जन्नती, बोलो सुभान अल्लाह। इन्हें सीधे हाथ में आया तो जैसा सीधे हाथ में आएगा ना, अल्लाह कहेगा चलो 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 चलो, जन्नत जन्नत जन्नत। तो दूसरा होवे तो भागे ना जन्नत में, वो जाएगा नहीं, एक दूसरे को पकड़ेगा, ए देख मेरा रिपोर्ट देख, देख ओ मेरे चचा देखो मेरा रिपोर्ट देखो, मैं तो जन्नत में चला। दुआ करो अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए। तो सीधे हाथ में रिपोर्ट मिलेगा, बोलो अल्लाह ने फरमाया। मैं जल्दी जल्दी पढ़ता हूँ, अल्लाह ने कितने प्यार से फरमाया, फअम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनि फयकूलु हाउम इक़रऊ किताबिया इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाक़िन हिसाबिया फहुव फी ईशतिन राज़िया फी जन्नतिन आलिया क़ुतूफुहा दानिया कुलू वाशरबू هنيئا بما اسلفتم في الايام الخاليه। अरे जिसको दाएं हाथ में नाम है आमाल मिल गया, अल्लाह कहेगा जा जन्नत में चला जा। बोलो दाएं हाथ वाला कहां जाएगा? अच्छा किसी को ऑटोमेटिक कहां मिलेगा? बाएं हाथ में मिलेगा। जैसा रिपोर्ट मिलेगा, सामने जहन्नम की बेड़ी लटक रही होगी। यानी यहां रिपोर्ट, वहां हाथों में कड़िया, पाँव में बेड़िया, और वो आग की बेड़िया होगी। तो जब रिपोर्ट मिलेगा ना, यूं हाथ काफेगा और कहेगा काश मैं मरा ही नहीं होता, मेरे को रिपोर्ट मिला ही नहीं होता। इसी को अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया, पढ़ो ना, वअम्मा मन ऊतिया किताबहु बिशिमाली फयकूलु या लैतनी लम ऊत किताबिया वलम अदरी मा हिसाबिया या लैतहा कानतिल क़ाज़िया मा अग़ना अन्नी मालिया हलका अन्नी सुल्तानिया। जिसको बाएं हाथ में मिला, बोलो, अरे बोल दो ना भाई, सीधे हाथ में मिला तो, उल्टे हाथ में मिला तो। अब पॉइंट पे आओ, कुछ ऐसे होंगे जिनको सीधे हाथ में भी नहीं, उल्टे हाथ में भी नहीं, तो कहाँ मिलेगा? सुना कभी आपने? सीधे हाथ में भी नहीं मिलेगा, यूं भी नहीं मिलेगा, और यूं भी नहीं मिलेगा। कुछ ऐसे भी कम बखत से कम बखत,
आखिरी दर्जे के कमीने होंगे जिनको न सीधे हाथ में मिलेगा न उल्टे हाथ में मिलेगा। कुरान उठाओ, कुरान कहता है पीठ के पीछे मिलेगा, पीठ के पीछे, यहाँ यहाँ पीठ के पीछे। ये कुरान, पहले मैं कुरान पढ़ लूँ। अल्लाह ने फरमाया वअम्मा मन उतिया किताबहु वरा ज़हरी फसौफ यदउ सुबुरा वयस्ला सईरा इन्नहु कान फी अहलिही मसरूरा। कुछ ऐसे होंगे जिनको ए सुनो वलसाड़ वाले यही बात बताना है, इसलिए ये तो आपने सुना होगा सीधे हाथ में नामा आमाल मिला तो जन्नती, उल्टे हाथ में मिला तो जहन्नमी, मुझे ये नहीं सुनाना। कुछ ऐसे होंगे जिनको कहाँ मिलेगा, पीठ के पीछे। कैसे मिलेगा पीठ के पीछे मिलेगा, कुरान कहता है मिलेगा, कैसे मिलेगा? सुनो कैसे मिलेगा, एक बंदे को लाया जाएगा, अल्लाह हिफाजत फरमाए, आमीन बोलो आमीन, जिसको पीठ के पीछे मिलने वाला है सबके सामने वो बंदे को लाया जाएगा। सामने एक फरिश्ता खड़ा होगा, फरिश्ते के हाथ में एक लोहा होगा, बोलो फरिश्ते के हाथ में लोहा, जिसके आगे नोक निकली होगी, और वो लोहे के बारे में हमारे नबी फरमाते 3000 साल जहन्नम में गर्म किया गया होगा। वो लोहा फरिश्ते के हाथ में होगा, ये आदमी इधर खड़ा हुआ है, वो फरिश्ता लोहा लेके दौड़ेगा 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 और आके सीधा वो लोहा ये सीने पे मारेगा, ऐसा मारेगा यहाँ से सुराख बनेगा, यहाँ से निकल जाएगा, यहाँ से अंदर जाएगा, यहां से अंदर जाएगा लोहा और पीठ पे से वो पूरा सुराख बनेगा। और एक बात याद रखो, सबसे खतरनाक मार यहां की होती है, इसीलिए अटैक कहां पे आता है, हार्ट पे आता है। और शायद अल्लाह न करे, आमीन बोलो अल्लाह सबकी हिफाजत फरमाए, मेरे को अटैक आ चुका है, मेरे को एक बार अटैक आ चुका है, और मेरे को मालूम है जब अटैक आता है ना किसी के जिसके ऊपर गुजरती है ना उसको मालूम है। मेरे दोस्तों अल्लाह की कसम कारी अमीर साहब, सिवाय कलमे के और मौत के कुछ नजर ही नहीं आता है। तो जब अटैक आता है तो हमको इतना भारी पड़ता, हालांकि अटैक का मतलब क्या है कि खून की जो नालियां है वो खून बहाना बंद कर देती है तो अटैक आ जाता, यहां तो सीधा लोहे का सुराख 3000 साल गर्म किया गया, लोहा लाया जाएगा और यूं धड़ से मारा जाएगा, यहां से लोहा एंटर होगा, बोलो यहां पे निकलेगा। फिर एक और फरिश्ता आएगा, वो फरिश्ता आएगा उसके उल्टे हाथ को पकड़ेगा और यूं, वो तो चिल्लाता ही होगा, उल्टा हाथ पकड़ेगा और यूं मोड़ेगा, यहां से डालेगा और एक फरिश्ता वहां से खींचेगा, तो ये उल्टे हाथ की सारी हड्डियां टूटेगी, हो सकता हाथ ही टूट जाएगा, यूं जाएगा, यूं पीछे निकलेगा, यूं पीछे हाथ लटकता होगा, उस लटकते हुए हाथ में उसका नामा आमल दे दिया जाएगा। मेरे दोस्तों जब हमारे नबी ने ये कुरान की आयत पढ़ी और ये मंजर बताया, सारे सहाबा रोए। एक सहाबी ने पूछा अल्लाह के रसूल ये किसको मिलेगा, ये ऐसा खतरनाक आजाब कयामत के मैदान में सबके सामने, अरे किसी को दाएं हाथ में मिला जन्नत में चला गया, किसी को बाएं हाथ में मिला जहन्नम की बेड़िया पहन लिया, मगर ये जिसको लोहा मारा गया उसके हाथ की हड्डी तोड़ी गई, हाथ को डाला गया, पीठ पे लटका दिया गया, ऐसा हाथ लटकता रह गया और उसके ऊपर नामे आमल दे दिया गया। ओ एक सहाबी ने पूछा अल्लाह के रसूल ऐसा आजाब किसको मिलेगा, हमारे नबी ने फरमाया एक तो उसको मिलेगा जिसने मेरे कलमे को नहीं पढ़ा, बोलो जिसने मेरे कलमे को न पढ़ा और न किसी को पढ़ने दिया, न पढ़ा और न किसी को। और फिर हमारे नबी रोए और कहा ये आजाब उसको भी मिल सकता है जो मेरा उम्मती होगा, कलमा पढ़ता होगा, नमाज पढ़ता होगा, रोज़ा रखता होगा, ज़कात देता होगा, उम्रा करता होगा, हज करता होगा, लेकिन मालूम नहीं किसी को ऐसी तकलीफ पहुंचाया होगा, किसी को सबके सामने मारा होगा, या किसी को गाली दी होगी, या किसी की जमीन हड़प कर गया होगा, या हमारे नबी ने फरमाया किसी को ऐसी तकलीफ दी होगी वो बेचारा सुन लिया होगा लेकिन उसने रात के सन्नाटे में अल्लाह को बोला होगा, अल्लाह ये कैसा कैसा मेरे को बोल के चला गया, अल्लाह उस वक्त कहेगा मेरा बंदा तेरा रोना मुझे पसंद आ गया। अब देखना कयामत में नामे आमाल, मेरी कसम पीठ के पीछे उसको मैं अता कर दूंगा। सच बताओ मेरे दोस्तों, क्या हमारी जिंदगी में ऐसे मोड़ नहीं आते हैं? कितने लोग हैं हमारी मस्जिद का अजान देने वाला, क्या क्या हम लोग उसको बोलते हैं अजान देने वाले को, हमारी मस्जिद के इमाम को क्या बोलते हैं हम लोग? मेरे दोस्तों कौन सी बड़ी पगार उठा के पटक दी आपने, 5000 6000 8000,
अरे बेचारे वो अजान देने वाले को 2000 और कभी अजान देने वाले को कुछ बोल के चला गया, अरे किसी गरीब को कुछ बोल के चला गया, कोई लारी पे सामान रखा तो उसको कुछ बोल के चला गया, कोई बेचारा ठेला लेके जाता तो उसको धक्का दे के चला गया, और जवान समझता है कि मैंने बहुत बड़ा काम किया, उसको नहीं मालूम रात के सन्नाटे में वो रोता है, अल्लाह कहता मेरा बंदा सबर कर ले, कयामत में उसको आने दे पीठ के पीछे नामा अमल पटक दूंगा। इसलिए मेरे प्यारो, अब तो हाथ जोड़ के कहता हूं, मत सताओ किसी को, मत हसद करो किसी। आज अजीब बात है, हजारों का हिसाब किताब लेने खड़ा हो जाएगा, अपना हिसाब किताब कौन लेगा? यहां ओटे पे बैठेगा, वो ऐसा किया, उसकी लड़की भाग गई, उसका लड़का बदमाश है, उसका लड़का जुआ खेलता है, उसका लड़का शराब पीता है, और कम वक्त तू फजर की नमाज नहीं पढ़ता, उसका जवाब कौन देगा? गीबत, चुगली, हसद, नफरत, कीना, कपट, ये अंदर की बीमारियां मेरे दोस्तों। तौबा करते हो इंशाल्लाह? नहीं बोलो ना, तौबा करते हो इंशाल्लाह? कौन कौन करने के लिए तैयार है? दो बातें हो गई, एक तो भरोसा किस पे करने का, अल्लाह, और नंबर दो दिलों को क्या कर देने का साहब, किसी को गाली वाली देने का, किसी की जमीन हड़प करने का, किसी का ना हक हक लेने का, नहीं करोगे ना इंशाल्लाह? बोलो नहीं करोगे ना इंशाल्लाह? हाँ, एक आखिरी बात मेरे दोस्तों में बताऊँ, करोगे बोलो, अमल करोगे इंशाल्लाह? हाँ, आपको एक बात बताऊँ, एक काम करो, अल्लाह ऑटोमेटिक आपके दिल को नरम बना देगा। एक काम करो, क्योंकि अभी आप सोचते होंगे ये सब कैसा करने का, मौलाना तो कितना बहुत बोल के चले गए, अपने को करने का कैसे? तो मैं आपको आसान तरीका बताता हूँ, एक काम करो, अल्लाह ऑटोमेटिक सब दे देगा, और वो काम क्या है मालूम है? 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, अल्लाह दिल की बीमारी भी दूर करेगा और जिस्म की बीमारी भी दूर कर देगा। आज मैंने बुखारी शरीफ की हदीस पढ़ी, कारियानी साहब आपने तो सुना होगा, हमारे नबी फारसी भी बोले हैं। मेरे को एक टेंशन था कि हमारे नबी पूरी जिंदगी अरबी बोले, तो आज बुखारी शरीफ की एक हदीस मैंने देखी जिसमें साफ लिखा है कि हमारे नबी फारसी भी बोले, फारसी यानी पर्शियन, और वो कब बोले? क्योंकि हमारे नबी के पास ईरान के लोग आते थे, तिजारत के वास्ते आते थे, वो पर्शियन बोलते थे, जैसा कोई इंग्लिश बोलता है तो हम भी थोड़ी थोड़ी इंग्लिश बोलते हैं ना, हमारे वाले को इंग्लिश नहीं आती, आती? अरे भाई हाँ बोलिया ना बोल भाई, आती है तो अल्हम्दुलिल्लाह। मैं उर्दू में बयान कर रहा हूँ ना, आप किसी दिन बोलो तो इंग्लिश में भी बयान करूँगा, क्योंकि हम लोगों ने सीखा, मेहनत की, और इंग्लिश बोलने में कोई गुनाह है? लेकिन मैं देखता हूँ दो आदमी इंग्लिश बोले ना तो हमारा जवान ऐसा देखता है जैसे कोई पोपट देखता है। क्यों भाई, क्या हो गया? वो इंग्लिश बोला तो क्या क्या हो गया, जन्नती हो गया? तू भी सीख ले भाई, अल्लाह ने दिया है, और जबान सीखने में कोई गुनाह? अरे बोलो ना जबान, लेकिन हमको इंग्लिश आती है, कब बोलेगा मालूम? जब 4-5 लड़की खड़ी होगी ना तो हमको इंग्लिश आती है, ओके। हाँ, और फिर क्या बोलेगा? थैंक यू, सॉरी, और वो मैसेज में आई लव यू, या हमारी इंग्लिश खत्म हो गई। सही बोल रहा गलत बोल रहा मेरे दोस्तों? हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपको बताऊँ हमारे नबी ने कितने अच्छे अंदाज में पर्शियन बोली। एक मरतबा हजरत अबू हुरैरा, ये सुनने जैसी बात है, हजरत अबू हुरैरा घर में थे और सोए थे, बोलो घर में, हमारे नबी को खबर मिली कि अबू हुरैरा बीमार है, बोलो अबू हुरैरा? अबू हुरैरा गरीब आदमी है, हमारे नबी से बढ़कर कौन होगा? खबर मिली कि अबू हुरैरा बीमार। हमको भी बहुत सो की खबर मिलती होगी बीमार है, जाते देखने, बल्कि सोचता है बीमार है तो बीमार है, मेरा काम कौन देखेगा? सीधी बात है कि नहीं? अल्लाह हिफाजत फरमाए। हजरत अबू हुरैरा बीमार है, हमारे नबी गए और देखा कि अबू हुरैरा यूं यूं पेट पकड़ के, यूं यानी पेट में दर्द हो रहा है, तो हमारे नबी ने इतना अच्छा जुमला फरमाया, दर शिकम दर दस्त, दर शिकम दर दस्त, यानी हमारे नबी अरबी बोलने वाले लेकिन फारसी में बोले ताकि सामने वाला खुश हो जाए, फरमाया दर शिकम दर दस्त, यानी तुम्हारे पेट में दर्द है। तो अबू हुरैरा ने कहा बहुत दर्द है, बहुत दर्द है। क्या करते हमारे नबी, क्या करते? कोई दवा लाके देते ना, अरे कोई दवा देते ना, क्या फरमाया? ओम या अबू हुरैरा, अबू हुरैरा खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ। अबू हुरैरा यूं पेट पकड़े हुए, अल्लाह के रसूल बहुत दर्द होता, खड़े हो जाओ, वजू करो वजू करो। हजरत अबू हुरैरा, अल्लाह के रसूल बहुत दर्द होता, क्या फरमाया? फसल्ली फइन्न फिस्सलाती शिफा, 2 रकात नमाज पढ़ ले, अल्लाह तेरे पेट के दर्द को दूर करेगा। अबू हुरैरा फरमाते अल्लाह की कसम, खड़ा हुआ तो पेट में दर्द था, वजू किया तो पेट में दर्द था, नमाज की नियत शुरू किया तो पेट में दर्द था, कहा सलाम फेरने से पहले ऐसा लगा अबू हुरैरा को कभी दर्द हुआ ही नहीं था।
मैं ये नहीं कहता कि दवा नहीं खाने का, ये यकीन की बात है, यकीन की बात है। दवा तो खाना है भाई, लेकिन अगर कोई यकीन के साथ नमाज पढ़ता है ना, अल्लाह नमाज में रूह की बीमारी को भी शिफा देता है, जिस्म की बीमारी को भी शिफा देता है। इसलिए मेरे प्यारो, एक बात सुना के बात खत्म करूं, मैंने पहले भी वलसाड में सुनाया, आज भी सुनाता हूं, और इसलिए सुनाता हूं कि मैंने सुना, माँ बहने भी है ना, हमारी माँ बहने भी बैठी है तो उनको भी फायदा हो जाए। एक बात सुनाता हूँ, सब सुनना हाँ। ये मैंने कौन से साहबी का भी वाक्य सुनाया, जोर से बोलो ना, कौन? हजरत अबू हुरैरा। नाम भी बड़ा अजीब है भाई, अबू हुरैरा। अबू हुरैरा का तर्जुमा मालूम है? बिल्ली का बाप। अबू बाप, हुरैरा छोटी बिल्ली, छोटी बिल्ली का अब्बा। हाँ, आज किसी को बोले ए बिल्ली का बाप इधर, गुस्से होगा कि नहीं होगा? लेकिन हमारे नबी ने जब कहा अबू हुरैरा, हजरत अबू हुरैरा का अपना नाम क्या था किसी को पता न चला, सब ने अबू हुरैरा कहना शुरू किया। कहा मेरे नबी ने जो नाम दे दिया उससे बढ़ के कोई नाम नहीं होगा। और ये नाम कैसा आ गया? हमारे नबी ने क्यों बोला बिल्ली का अब्बा क्यों बोला? भाई हमारे नबी ने इनको बिल्ली का अब्बा क्यों बोला? एक हदीस में क्या लिखा है मालूम है? जोहर का नमाज का वक्त हुआ, कौन सी नमाज का? हजरत अबू हुरैरा ऐसा सोए, बोलो ऐसा सोए, और उनकी जो चादर है ना, चादर इधर है, उनकी चादर इधर है, और अबू हुरैरा के पास छोटी बिल्ली थी, बोलो अबू हुरैरा के पास छोटी बिल्ली, वो बिल्ली चादर पे सोई है। भाई अबू हुरैरा इधर सोए हैं और बिल्ली कहाँ पे सोई है? और जोहर की अजान हुई, भाई हजरत बिलाल अजान देते थे, हजरत बिलाल ने अजान दी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, कौन सी नमाज? तो हजरत अबू हुरैरा यूं उठे, देखा कि चादर पे कौन सोई है। अब अबू हुरैरा को ऐसा कि अभी उठेगी अभी उठेगी, लेकिन वो अल्लाह ने सुलाया था, अल्लाह सुलावे तो उठे। हम होते तो क्या करते, करते कि नहीं करते? अबू हुरैरा सोच रहे हैं नींद खराब होगी, बिल्ली की नींद खराब हो जाएगी, उठाऊंगा तो बिल्ली की नींद खराब होगी। अबू हुरैरा ने वहां से कुछ चाकू या छुरी लिया और कपड़े को यूं काट दिया, भाई अपना कपड़ा काट दिया, बिल्ली को जागने नहीं दिया, सोने दिया, खुद उठ के चले गए। अब कपड़ा कटा हुआ था भाई, नीचे का कपड़ा बराबर और ऊपर का कपड़ा कटा हुआ, तो यूं घाट वाट मारी और जोहर की नमाज पढ़ने गए। जब जोहर की नमाज पढ़ के अल्लाह के रसूल ने देखा, अल्लाह के रसूल ने कहा अबू हुरैरा ये कैसा कपड़ा पहना, ये घाट वाट वाला कपड़ा कैसा पहना? तो कहा अल्लाह के रसूल क्या करता, बिल्ली सोई थी मेरे कपड़े पर। हमारे नबी ने कहा था अबू हुरैरा तुम तो बिल्ली के अब्बा बन गए, जैसा बाप बच्चे से मोहब्बत करता तुमने बिल्ली से मोहब्बत की, तब से नाम ही अबू हुरैरा हो गया। सोचो वो सहाबा थे जो जानवरों से मोहब्बत करते थे, इंसानों से कितनी मोहब्बत करते होंगे। खैर मेरे दोस्तों, मैं बात खत्म कर रहा हूँ, सब लोग साथ में आएंगे ना, एक बात पे आ जाएंगे ना। मैं कौन से सहाबी का नाम ले रहा हूँ? ये घर में, बोलो अबू हुरैरा कहाँ पे है? ए मेरी माँ बहने भी सुने, आप लोग भी सुने, अबू हुरैरा कहाँ पे है? घर में। आखिरी बात, अबू हुरैरा घर में, कोई दरवाजा खिटखिटा रहा है जोर जोर से, ठक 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 दरवाजा। अबू हुरैरा घबराए कि मेरे घर पे कौन ऐसा दरवाजा खिटखिटा था, फकीर आदमी उठे, उठे और जल्दी से दरवाजा खोला। दरवाजा खोला तो औरत, बोलो कौन? और पर्दे में औरत, उस जमाने में ऐसा लंबा पर्दा लटकाई हुई औरत थी। तो अबू हुरैरा ने कहा बहन कहाँ आई, क्यों आई? तो वो तो रो रही है। अरे अबू हुरैरा ने कहा बहन ये मेरे घर में क्यों आई और दरवाजे पर क्यों आई? वो रो रही है। अबू हुरैरा ने कहा बहन रोना बंद कर तो मेरे को समझ पड़े क्यों आई है। तो कहती है मसला पूछने आई। क्या पूछने आई? मसला पूछने। तो अबू हुरैरा ने कहा मेरे को नहीं, अल्लाह के रसूल को पूछने का, मेरे को मसला नहीं पूछने का। तो औरत रोते रोते कहती शर्म आती वहां जाने, आपके पास आई हूं, जवाब दे दो तो बहुत एहसान होगा। अबू हुरैरा ने कहा पूछो। औरत रोई, ए सुनना वलसाड वालों, रोते रोते क्या बोली मालूम औरत? मैं बहुत बड़ी गुनहगार हूँ, मेरे से जीना हो गया और उसकी वजह से मैं प्रेग्नेंट हो गई और 9 महीने के बाद बच्चा भी आ गया। अब वो बच्चा मैं लेके किसके सामने जाती, इसलिए कि उसका बाप तो है नहीं, तो मैंने छुरी से बच्चे के 2 टुकड़े कर दिए और बच्चे को जंगल में फेंक दिया। अभी मैं आपके पास आई हूँ, अल्लाह मेरे को माफ़ करेगा, अल्लाह मेरे को माफ़ करेगा, इसलिए कि मैं जीना, उसके बाद बच्चा, हराम का बच्चा पैदा और बच्चे के 2 टुकड़े कर दिए, फेंक दिया, मैं आई हूं आपके पास, अल्लाह मेरे को माफ करेगा। अरे अबू हुरैरा गुस्से में खड़े हुए और कहा उखरुजी, जिसको हम लोग कहते गेट आउट,
چلی جا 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 یہاں سے جا ماں لکی من سبیل, کوئی اللہ تیرے کو معاف نہیں کرے گا, زینا کرواتی ہے, بچہ پیدا ہوتا ہے حرام کا بچہ, اور کیسی ماں ہے جو بچے کے دو ٹکڑے کرتی ہے, جا چلی جا. وہ عورت روتے روتے, بولو وہ عورت روتے روتے چلی گئی. یہاں ابو ہریرہ کانپ رہے, اتنے میں ایک صحابی آئے اور آ کر کہا ابو ہریرہ اللہ کے رسول اب بھی بلا رہے, ارجنٹ بلا رہے. ابو ہریرہ دوڑتے دوڑتے گئے, اللہ کے رسول السلام علیکم, کیا ہوا؟ ہمارے نبی نے کہا وہ میری امت کی عورت آئی, اس کو کیا جواب دیا؟ میری امت کی ایک عورت تمہارے دروازے پر آئی, کیا جواب دیا؟ ابو ہریرہ غصے میں کہنے لگے اللہ کے رسول وہ زینا کرائی اور بچہ پیدا ہوا اور بچے کو مار ڈالا, میں نے اس کو کہا نکل جا تیرے کو اللہ معاف نہیں کرے گا. ہمارے نبی کی آنکھوں میں آنسو تھے, کہا ابو ہریرہ کیا اس سے بڑا گنہگار نہ بتاؤں, وہ عورت سے بڑا گنہگار نہ بتاؤں؟ تو ابو ہریرہ نے کہا اللہ کے رسول وہ عورت سے بڑا گنہگار کون ہوگا؟ ہمارے نبی نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے, اس سے بڑا گنہگار میرا وہ امتی ہے, مرد ہو یا عورت, وہ ہے جس کو نماز کا وقت ملے اور جان بوجھ کے نماز کو چھوڑ دے. نماز کا وقت ملے, اذان کی آواز آوے, نماز پڑھنے جا سکتا ہے, مگر جان بوجھ کے نماز چھوڑ دے وے, وہ اس عورت سے بھی بدتر ہے جو زینا کرا کے حرام کا بچہ پیدا کر کے قتل کرے. وہ اتنی بڑی گنہگار نہیں جتنا بڑا گنہگار بے نمازی ہوتا ہے. یہ کون کہہ رہے ہیں بولو؟ ہمارے. تو میرے پیاروں آ جاؤ نا سب, پورے والساڑ والوں آج ایک بات پہ جم جاؤ. دیکھو سب باتیں بعد میں, آٹومیٹک نماز پڑھو دل نرم ہو جائے گا, لوگوں کے لیے محبت کا پروانہ بنے گا. جتنا نماز نہیں پڑھو گے دل سخت ہوگا, دشمنی بڑھتی جائے گی, جتنا نماز پڑھو گے دل نرم ہوگا, محبتیں بانٹتے چلے جاؤ گے. کون کون تیار ہے بھائی نماز پڑھیں گے؟ اچھا ایک سوال, ایک سوال, عید کی نماز ہوئی والساڑ میں؟ کس نے کس نے پڑھی بھائی؟ جس نے پڑھی وہ ہاتھ اوپر کر دے. ماشاء اللہ, پڑھی نہ پڑھی؟ میں نے بھی ہاتھ اوپر کیا بھائی, میں تو پڑھایا, اس لیے بولو پڑھی نا آپ نے عید کی نماز؟ پڑھی نا عید کی نماز؟ بلکہ جو نہیں پڑھا ہوئے گا نا, نہیں پڑھنے جاتا ہوگا نا, بیوی دھکا مارتی ہے, جا بے شرم جا کم سے کم عید کی نماز تو پڑھ. حالانکہ آپ کو معلوم ہے عید کی نماز نمبر دو ہے, فجر ظہر عصر مغرب عشاء نمبر ون, عید نمبر فجر ظہر عصر مغرب عشاء فرض, عید کی نماز واجب. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا عید کی نماز کی سچویشن الگ ہے. عید کی نماز میں اذان کس نے دی؟ نہیں ہوئی نا اذان, اقامت, تکبیر بھی الگ الگ, اللہ اکبر ہاتھ باندھا, پھر اللہ اکبر چھوڑ دو, اللہ اکبر چھوڑ دو, اللہ اکبر ہاتھ باندھا, دوسری رکعت میں بھی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, ایک دم الگ نماز ہوئی. اس لیے کہ وہ نمبر دو والی ہے واجب, اور فجر کی نماز. مسافر کوئی ہوئے نا, کوئی مسافر پوچھو, مفتیوں سے فتوا پوچھو, کوئی مسافر آوے والساڑ میں آوے, جیسا بمبئی سے کوئی آیا, اب وہ مسافر ہو گیا بھائی, 78 کلومیٹر چلا تو مسافر ہو گیا, بمبئی سے آیا, سب لوگ عید کی نماز پڑھنے جا رہے, وہ یوں بیٹھا ہے, اس کو کسی نے کہا عید کی نماز پڑھ, میرے کو نہیں پڑھنا, میں قسم کھا کر کہتا ہوں وہ نہیں پڑھے گا, اس پہ کوئی گناہ بھی نہیں ہوگا, کوئی گناہ نہیں ہوگا, کیونکہ مسافر پہ عید کی نماز نہیں ہے. بولو مسافر پڑھے تو ثواب ہے, نہیں پڑھے تو کوئی گناہ, کیونکہ یہ نمبر دو کی نماز ہے. بولو عید کی نماز نمبر دو, اور فجر نمبر, عید کی نماز سب نے فجر, اس کا مطلب کتنا بڑا پاؤلی ہے. میں اکثر بولتا ہوں یہ میں کیا پہنا ہوں, کرتا, یہ واجب, ارے بولو یہ, اور یہ جو میں نے پہنا ہوں پائجامہ, یہ فرض, یہ عید کی نماز, یہ فجر کی نماز, یہ واجب, اور یہ اگر آپ لوگ صرف واجب پہن کے آؤ تو بھائی, یہاں ابھی میں بیان کر رہا ہوں اور یہاں کوئی صرف شرٹ پہن کے آ جائے کیا کریں گے آپ لوگ؟ کیا کریں گے؟ سب ادھر ادھر بھاگیں گے کہ نہیں؟ اس کو نکالو نکالو نکالو, کتنے لوگ بولیں گے اس کو جنت آ گیا جنت آ گیا, اور میں بھی مائک پہ بولوں گا اے ننگے کو نکالو یہ پاگل ہے نکالو. جو صرف واجب کیا فرض نہیں کیا وہ پاگل ہو گیا. تو میرے دوستو جو صرف شرٹ پہنا پینٹ نہیں پہنا دنیا والوں کی نظر میں پاگل ہو گیا, تو والساڑ والوں جس نے عید پڑھا اور فجر نہیں پڑھا وہ فرشتوں کی نظر میں ننگا ہو گیا, پاگل ہو گیا. اس لیے میرے پیارو ایسے دھوکے بازی والے کام مت کرو.
कि ईद की नमाज तो पढ़ रहे हो और फजर की नमाज के जनाजे उठाते हो, वाजिब पढ़ते हो और फर्ज छोड़ते हो, ये अल्लाह के साथ धोखाबाजी हो रही मेरे दोस्तों। दुनिया वालों को धोखा दोगे चलेगा, अल्लाह के साथ धोखाबाजी वाला मामला नहीं चलेगा। इसलिए पूरा मजमा साथ में बोले इंशाअल्लाह कल की फजर से नमाज शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह। तो तीन काम करेंगे, बोलो इंशाअल्लाह। नंबर एक बोलो सबसे बड़ा कुदरत वाला कौन, नंबर दो अपने दिल को क्या करोगे साफ करो, और नंबर तीन पांच वक्त की, अरे नमाज पढ़ लो जन्नती बन जाओ। अल्लाह ने फरमाया नमाज पढ़ लो रोजी अल्लाह भर भर के देगा। मैंने कहा ना नमाज में बॉडी में भी शिफा, नमाज पढ़ो तो रूह में भी शिफा, और नमाज पढ़ो तो पैसा ही पैसा। मैं नहीं बोलता, अल्लाह कहता पांच वक्त की नमाज पढ़ ले, रोजी की फिक्र मत करना, रोजी तेरे दरवाजे पे आएगी। जीएसटी का कानून लगा होए कि कोई भी कानून लगा होए, तू नमाज का कानून निभा ले, अल्लाह रोजी पहुंचाता जाएगा पहुंचाता जाएगा। अल्लाह ने फरमाया वामुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नसअलुक रिज़्क़न नहनु नरज़ुक वलआक़िबतु लित्तक़्वा। अल्लाह कहता तू और तेरी फैमिली सारे के सारे नमाज वाले बन जाओ। अल्लाह कहता रोजी की फिक्र मत करना, रोजी तेरे दरवाजे तक पहुंचा दूंगा। पढ़ेंगे नमाज? नहीं नहीं बोलो पढ़ेंगे नमाज? रोजी नहीं मिलेगी, अकेले पढ़ेंगे तो नहीं मिलेगी। अल्लाह ने कहा वामुर अहलक, पूरी फैमिली को पढ़ना पड़ेगा। हम भी पढ़ेंगे, बीवी भी पढ़ेगी, माँ भी पढ़ेगी, अब्बा भी पढ़ेंगे, बच्चे भी पढ़ेंगे। अरे बाप भी उठाएगा बच्चे को उठाने का, बेटी को उठाने का, चलो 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 नमाज पढ़ो। इससे कि पूरी फैमिली नमाज पढ़ती जाएगी, अल्लाह छप्पर फाड़ के रोजी देता जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरे प्यारो मेरे को है ना दो तीन ऐलान करना है। एक तो मेरे को ऐलान ये करना है, एक हमारी बहन है फातिमा, मौलाना सुलेमान जो यूके में रहते हैं उनकी बीवी है फातिमा, बहुत बीमार है। दुआ करें अल्लाह ताला हमारी उस बहन को शिफा अता फरमाए, आमीन बोले। इसी तरह हमारे वलसाड के एक माज भाई है, वो भी बहुत बीमार है, कोमे में है और दिमाग का ऑपरेशन हुआ है। दुआ करें अल्लाह ताला उनको भी शिफा अता फरमाए। और तीसरी बात, मेरी माँ भी बहुत बीमार है, आप दुआ करें अल्लाह मेरी वालिदा को भी शिफा कामिल अता फरमाए। और एक बात, हमारे मौलाना अशरफ साहब हो या कारी अनवर साहब हो, कारी अनीस साहब हो, मौलाना उस्मान साहब हो, हाफिज़ सिद्दीक साहब हो, या जितने भी मेरे दोस्त अहबाब यहाँ पे जिन्होंने मेरे को दावत दी, ग्रीन पार्क में बुलाया और खिलाया, मैं तमाम का जितना मजमा बैठा है, मेरी माँ बहनें बेटियाँ और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और दुआ करता हूँ कि सब नमाज पे अमल करेंगे इंशाअल्लाह। नहीं नहीं बोलो ना अमल करेंगे इंशाअल्लाह, एक बार हाथ ऊपर करो, बोलो पढ़ेंगे नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा दो ऐलान और मेरे को करना है, आप दो तीन ऐलान करना। एक ऐलान ये करना है, कौन चाहता है कि कयामत के मैदान में नबी हमारी सिफारिश करे, हाथ ऊपर करे भाई, सब चाहते हैं। नहीं बोलो ना सब चाहते हैं। एक दुआ लेकर आया, खुद हमारे नबी फरमाते, हमारे नबी फरमाते फर्ज नमाज के बाद ये दुआ पढ़ ले, फिक्र मत करना कयामत में कोई इधर घिरे कोई उधर घिरे, तू फिक्र मत करना, तेरी कोई सिफारिश करे न करे खुद मोहम्मद तेरी सिफारिश करेंगे इंशाअल्लाह। कौन कौन पढ़ने को तैयार है भाई? एक दुआ है भाई, थोड़ी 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 डेढ़ लाइन की दुआ है, दो लाइन की दुआ है। अल्लाहुम्मा आती मुहम्मदन वसीला वजअलहु फिल मुस्तफईन महब्बता वफिल आलमीन दरजता वफिल मुकर्रबीन ज़िक्रा। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ बताई, हर फर्ज नमाज के बाद ये दुआ पढ़ ले। हमारे नबी फरमाते कयामत में जो होगा वो होगा, लेकिन मोहम्मद तेरी सिफारिश करेंगे, बोलो सल्लल्लाहु हो। तो ये कार्ड इंशाल्लाह तकसीम होगा, आप जरूर लेके जाना। किसको देंगे? हमारे दोस्त मौलाना अशरफ साहब के पास ये कार्ड है, आप जरूर इनके पास से लेकर जाए, माँ बहने बेटियां भी लेकर जाए। एक ऐलान तो ये करना था, दूसरा ऐलान ये करना है मेरे दोस्तों, हम लोगों का एक प्रोग्राम चल रहा है, एक प्रोजेक्ट चल रहा है, प्रोग्राम नहीं एक प्रोजेक्ट चल रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये चौथा साल हमने शुरू किया ये प्रोजेक्ट, आपको पहले भी वलसाड में बताया था। और हमारा ये प्रोजेक्ट दो जगह पे चल रहा है, एक बड़ौदा में चल रहा है और एक कीम में चल रहा है। हम सिर्फ वो बच्चे लेते हैं जो डिजेबल हो, हैंडीकैप हो, यानी माजूर बच्चे, आँख नहीं, कान सुन नहीं सकता, बोल नहीं सकता, पाँव काम नहीं करता, हाथ काम नहीं करता, थोड़ा बहुत दिमाग काम नहीं करता, ऐसे बच्चों को हम लोग जमा करते हैं विदाउट फीस, कोई फीस नहीं देना। आपके जहन में या आपके गांव में या आपके इलाके में
ऐसा कोई बच्चा हो, इसलिए कि हमारे समाज में ऐसे बच्चे मस्जिद के बाहर भीख मांगते हैं, या रेलवे स्टेशन पर भीख मांगते हैं, या प्लेटफॉर्म पर भीख मांगते हैं, ऐसे बहुत सारे बच्चों को हमने अल्हम्दुलिल्लाह जमा किया। और हर साल तकरीबन 40-50 बच्चे ऐसे होते हैं जिनको कुरान भी सिखाया जाता है और कायदा भी पढ़ाया जाता है और नाजिरा भी पढ़ाया जाता है, अम्मा पारा भी पढ़ाया जाता है। और सिर्फ ये नहीं पढ़ाया जाता बल्कि उनको साथ में दुनिया का कुछ हुनर सिखाया जाता, जैसे चश्मा कैसे बनाने का, ये ब्लैक बोर्ड कैसे बनाने का, चौक कैसे बनाने का, अगरबत्ती कैसे बनाने का, ऐसे छोटे छोटे काम उनको सिखाए जाते। एक हमारा प्रोजेक्ट चलता है बड़ौदा में, दूसरा प्रोजेक्ट चलता है कीम में, और ये प्रोजेक्ट का नाम हमने रखा है दारुल आफिया। इस वक्त भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कीम में तकरीबन 6 से 8 बच्चे मौजूद है और बड़ौदा में तकरीबन 12 से 15 बच्चे मौजूद है। मैं आपसे चंदा नहीं मांग रहा इन बच्चों के लिए, ये जो माजूर बच्चे हैं ना, जो देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, और आपको नहीं मालूम है अल्लाह कोई चीज लेता है तो बहुत कुछ देता है। कारी अनी साहब हमारे यहाँ एक नाबीना बच्चा है, नाबीना बच्चा, मैं इम्तिहान लेने गया भाई, 2 साल हो गए मैं इम्तिहान लेने गया, वो ब्लाइंड है, ब्लाइंड, उसको कुछ नजर नहीं आता, उसको कुछ नजर, अभी हमारा प्रोजेक्ट में थोड़ी तरक्की हुई तो ब्लाइंड लोगों के लिए जो कुरान होता है ना, वो कुरान अभी बाकायदा मंगाया गया, कंप्यूटर मंगाया गया। वरना मैं उस जमाने की बात करता जब हमने काम शुरू किया, एक ब्लाइंड बच्चा और वो धुलिया, धुलिया सुना ना महाराष्ट्र, वो धुलिया के बस स्टॉप पे था, आया कुरान पाक उसने पढ़ा, वो पहले पढ़ा होगा, उसने याद करना शुरू किया, मेरे वलसाड वालों 10 महीने में पूरे कुरान का हाफिज हो गया। और आपको ताज्जुब होगा, जब हमको पता चला ना हाफिज हो गया तो हम लोग पूरा ट्रस्ट हमारा वहाँ पे गया, तो मैं जानबूझकर वो बच्चे को लेकर बैठा और मैंने क्या कहा, बेटा जहाँ से पढ़ना है पढ़, तो मेरे को क्या कहता मालूम, कारी साहब जहाँ से पढ़ना है वहाँ नहीं, आपको जहाँ से पढ़ाना है पढ़ाते जाओ। और वो बच्चे ने जब बोला, मेरे को झटका लगा, कहा मैं रात को सोता नहीं जब तक 10 पारे पूरे पढ़ नहीं लेता। तो मेरे दोस्तों कैसा अल्लाह ने ये आँख ली है और दिल की आँखें उसे अता कर दी, आज वही बच्चा हमारे मदरसे में पढ़ाने वाला बन गया, जो पढ़ता था आज पढ़ाने वाला बन गया, कमाने वाला हो गया, अपने पांव पे खड़ा हो गया। और अब तो हम उसके लिए लड़की ढूंढते कारी साहब, उसकी शादी भी हो जावे, दुआ करो, आमीन बोलो, आमीन बोलो, अल्लाह बर। तो ऐसे बच्चे मुझे चाहिए आपके पास से। मेरे वलसाड वालों जाओ, गाँव गाँव जाओ, इलाके जाओ, आपको कहीं पता चले, आपको नहीं जाने की हिम्मत हो तो हमको बोलो, हमारे जो स्टाफ के लोग हैं वो जाएंगे और समझा बुझा के बच्चे को लेकर आएंगे। इसलिए कि आज हमारे ऐसे जो बच्चे होते हैं ना, कितने बच्चे सुसाइड कर लेते, कितने बच्चे टीवी देखते, कितने बच्चे भीख मांगते, जिसका कयामत में मेरे को और आपको जवाब देना पड़ेगा। इसलिए ऐसे बच्चों का इंतजाम करोगे ना इंशाअल्लाह, जहां आपको ऐसा बच्चा मिले, हाफिज सिद्दीक साहब को खबर करो, मौना अशरफ साहब को खबर करो, कारी अनवर साहब को खबर करो, वो मौना उस्मान को खबर करेंगे, हमारी जो टीम है वहां से कोई ना कोई आदमी आपके पास पहुंच जाएगा, बच्चे को लेकर जाएगा, उसका यूनिफॉर्म, उसका नाश्ता, उसका लंच, उसका डिनर, उसको जो आदत है उसके एतबार से उसको चलाया जाएगा। तो आप सब करोगे ना इंशाअल्लाह, तो इसका चंदा मैं आपसे नहीं मांगता बल्कि दुआ करता हूँ कि आप ऐसे बच्चे लाकर दोगे, हमें दोगे ना इंशाअल्लाह, आमीन आमीन। और एक चीज के चंदे के लिए मैं आया हूँ जो मैं खुद अभी वसूल करूंगा इंशाअल्लाह, वो इसका मैं वसूल कर रहा हूँ क्योंकि हमारा ये कीम और कोसंबा आपने देखा है, उसके बीच में एक छोटा सा गांव है, मौन अशरफ ने देखा है, हाफिज सिद्दीक ने देखा है, मोटी नरोली, वहाँ मस्जिद बन रही है। और आपको ताज्जुब होगा, वहाँ तकरीबन 100 से ज़्यादा मकान है और एक मदरसा जिसमें 400 बच्चे पढ़ते हैं, पूरा गांव और 400 बच्चों की एक ही मस्जिद है, और वो मस्जिद बन रही है जिसमें 600-700 आदमी नमाज पढ़ सके, एक मस्जिद बन रही है। मैं अभी यहाँ पर बैठ जाऊँगा, नीचे एक तरफ रुमाल बिछा के रखूँगा, आप मेरी मुलाकात भी करते जाना और जो आपके जी में आए देते जाना, मेरी माँ बहनें बेटियाँ जो देना हो देना, मालूम नहीं आप कोई अच्छे दिल से दोगे, हो सकता उस देने की वजह से अल्लाह पूरे घर को आबाद कर देगा। इसलिए कि अल्लाह कभी भी क्वांटिटी नहीं देखता, अल्लाह क्वालिटी देखता है। तो दोगे ना इंशाल्लाह, बोलो दोगे ना सब जो। और अगर देखो आपको मालूम है अभी पैसा नहीं लेकर आए, लेकिन ये मस्जिद बनने में सीमेंट की जरूरत पड़ती है, स्टील की जरूरत पड़ती है, ईंट की जरूरत पड़ती है, कपची की जरूरत पड़ती है, रेती की जरूरत पड़ती है। अगर कोई ऐसे लाइन से काम करना चाहे, हाफिज सिद्दीक को बोलो हमारे वहां के मोटी नरोली के जवान लोग आएंगे, आपके पास से सामान लेकर जाएंगे, आपको रसीद देंगे। बल्कि मैं तो कहता हूं अपनी आंखों से देखो, कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं, आप अंकलेश्वर जाओगे, भरूच जाओगे, बड़ौदा जाओगे, अहमदाबाद जाओगे, रास्ते में हाईवे के ऊपर आपको मस्जिद नजर आएगी, बनती हुई नजर आएगी। 1.5 करोड़ का बजट है, इतना लंबा चौड़ा बजट है, गरीब गांव है, गरीब बच्चे नमाज पढ़ेंगे। इसलिए मेरे प्यारों, मैं तो एक ही बात कहता हूं, जब मेरे को यह बजट दिया ना, मैंने एक ही जुमला कहा, अस्सायु मिन्ना
वल इतमाम मिनल्ला, कोशिश हम करेंगे बाकी पूरा तो अल्लाह करवाएगा। इसलिए मैं अभी कुर्सी लेकर, आपकी प्लास्टिक की कुर्सी लेकर मैं यहाँ बैठ जाऊँगा, आप मुलाकात करते जाओगे, एक तरफ रूमाल बिछा होगा, आप देते हुए चले जाओगे इंशाअल्लाह। भाई सब करेंगे ना इंशाअल्लाह। तो ये कुछ ऐलान करने थे। दुआ करो अल्लाह तमाम बीमारों को शिफा अता फरमाए, अल्लाह हमारे मरहूमिन मरहूमा की करवट करवट मगफिरत फरमाए। जिस घर में मैंने खाना खाया, दो बच्चों का निकाह हुआ है, दुआ करो कि अल्लाह ताला उस निकाह को कबूल फरमाए। और आइंदा वलसाड आएंगे फिर आगे बात करेंगे। आमीन या रब्बल आलमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दो मिनट सब लोग जिक्र करेंगे, दो मिनट दरूद पढ़ेंगे, उसके बाद दुआ करेंगे इंशाअल्लाह। गर्दन झुका दो भाई, गर्दन झुका दो, बिल्कुल गर्दन झुका दो, शुरू करें। अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु Allah, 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah, la mashhuda illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. सब दरूद पाक पढ़े, मेरी जुबान पर मोहम्मद, आपकी जुबान पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना मोहम्मद व शफीइना मोहम्मद व सनदिना मोहम्मद व मौलाना मोहम्मद अफजलुर रुसुल मोहम्मद अशरफुर रुसुल मोहम्मद अकमलुर रुसुल मोहम्मद अजमलुर रुसुल मोहम्मद अहसनुर रुसुल محمد البشير محمد النذير محمد السراج محمد المنير محمد المزمل محمد المدثر محمد طه محمد ياسين محمد بولو صلى الله عليه وسلم دعا کریں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں سے درگزر فرما اللہ ہم بہت بڑے گنہگار ہیں خطا کار ہیں اللہ ہم مجرم ہیں اللہ ہم پاپی ہیں اللہ ہم سب کو معاف فرما دے اللہ ہم جتنے بیٹھے ہیں اللہ ہم سب میں محبت عطا فرما دے پورے عالم میں محبت کا معاملہ فرما دے ہم سب کو ایک بنا دے نیک بنا دے اللہ ہمارے دلوں سے حسد کو دور کر دے کینہ دور کر دے بغض دور کر دے عداوت دور کر دے کپٹ دور کر دے اے اللہ ہم سب کو ایک اور نیک بنا دے اللہ ہمارے ماں باپ کی عمر میں برکت دے دے تندرستی دے دے صحت دے دے شفا دے دے اللہ بہت بیمار ہے اللہ بہت بیمار ہے اللہ ہمارے اماں ابا کو اچھا کر دے اللہ جن کے اماں ابا دنیا چھوڑ کے چلے گئے اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے اللہ ان کی قبر کو رحمتوں سے بھر دے اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے اے اللہ سب بیٹھنے والوں کو قبول فرما لے اللہ پوری دنیا میں امن چین سکون عطا فرما دے اے اللہ خاص کر کے ہندوستان میں چین سکون عطا فرما دے حاسدوں کے حسد سے بچا لے فتنوں کے فتنے سے بچا لے شریروں کی شرارتوں سے بچا لے شیطان اور نفس کے دھوکے سے بچا لے اے اللہ جو باتیں کہی گئی اس پہ عمل کی توفیق عطا فرما دے کہنے میں غلطی ہو گئی معاف کر دے سننے میں غفلت ہو گئی معاف کر دے ہم سب کو پکا سچا نمازی بنا دے دنیا کے ہر کلمے والے کو نمازی بنا دے اے اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھلائی مانگی عطا فرما دے جتنے شرور سے پناہ مانگی حفاظت فرما دے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ صحبی اجمعین سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین یا رب العالمین برحمتک یا